शर्मातिगमुख गणपतिना परिपालितोऽहं सुमुखे श्री पञ्चमातिगमुख गणपतिना परिपालितोऽहं सुमुखेन श्री पञ्चमातङ्गमुख गणपतिना परिपालितोऽहं सुमुखेन श्री पञ्चमातङ्गमुख गणपतिना शिवसुतेन पञ्चभूतात्मक प्रपञ्चोदयादिकरणवीरिञ्चि हरिरुद्रनुतेन पञ्चवक्त्र शिवसुतेन पञ्चमातङ्गमुखगणपतिना परिपालितोऽहं सुमुखेन श्री पञ्चमातङ्गमुख गणपतिना वरद भय पाश श्रुणि कपालदन्त मोदक मुद्गर क्षमालकरेण वरद भय पाश श्रुणि कपालदन्त मोदक मुद्गर क्षमालकरेण कमलापुर विहारेण पुरुहूत द्यखिल देव पूजित विघ्नेश्वरेण कमलापुर विहारेण पुरुहूत द्यखिल देव पूजित विघ्नेश्वरेण वर गुरु गुह सोदरेण सुरुचिरलम्बोदरेण करुणाङ्गगौरतरेण कलिमलहरणतरेण वर गुरु गुह सोदरेण सुरुचिरलम्बोदरेण करुणाङ्गगौरतरेण कलिमलहरणतरेण पञ्चमातङ्गमुख गणपतिना परिपालितोऽहं सुमुखेन श्री पञ्चमातङ्गमुख गणपतिना बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वं मरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वञ्च हनुमत्स्मरणात् भवेत्। श्रीगुरुभ्यो नमः। आप सभी को कल पवन जी का जो चिंतन है उसका शायद आस्वादन मिला होगा। इसका आज का मुख्य उद्देश्य है, जो भी चिंतन हमने सुना है इसको आत्मसात करना है। इसको जो पूर्ण प्रमति का मुख्य उद्देश्य है, परंपरा बीज रक्षा, इसको समझने के लिए मॉडर्निटी का समझने का बहुत आवश्यक है। आप अगर मॉडर्निटी को नहीं समझेंगे तो परंपरा को, इस समय में परंपरा बीज रक्षा का महत्व को हम नहीं समझ सकते हैं। जैसे हर्ष जी ने बताया, क्या हमारा पेन पॉइंट्स क्या है। अगर आप मॉडर्निटी को समझ सकते हैं, परंपरा को समझ सकते हैं, तो ही हमको दुख आएगा। हमको दुख ही नहीं है तो पूर्ण प्रमति में रहना कुछ मतलब नहीं है।
डीप सॉरो इज वेरी नेसेसरी द स्टेट ऑफ अफेयर्स वी आर लिविंग इन ಯಾವ ರೀತಿಯ ಬದುಕಲ್ಲೂ ನಾವು ಬದುಕ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಅತೀವ ದುಃಖ ಬೇಕು. ಶಾಸ್ತ್ರದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ ವೈರಾಗ್ಯ ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ, ನೀವು ಭಾಗವತ ಎಲ್ಲ ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ವೈರಾಗ್ಯ ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಭಾಗವತ ಹತ್ತೋದೇ ಇಲ್ಲ, ತಿಳಿಯೋದೇ ಇಲ್ಲ ಅದು. ಸೊ ವೈರಾಗ್ಯ ಅಂದರೆ ತುಂಬ ದೊಡ್ಡ, ತುಂಬ ಮಹತ್ವದ, ಸಾಮಾನ್ಯ ಸಾಧಾರಣ ಮನುಷ್ಯಕ್ಕೂ ಜೋ ವೈರಾಗ್ಯ ಹೋನ ಚಾಹಿಯೇ. ಸ್ಥಿತಿಕ ರೀಸೆಂಟ್ಲಿ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟಿನ ಜಜ್ಮೆಂಟ್ ಪವನ್ ಜಿ ನೇಬಿ, ಬಾಡಿ ಅಟಾನಮಿ, ಬಾಡಿ ಅಟಾನಮಿ ಈಸ್ ವಾಟ್ ವಿ ಹಿಯರ್ ಫ್ರಮ್ ಅವರ್ ಫಿಲ್ಮ್ ಆ್ಯಕ್ಟ್ರೆಸಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮೆನಿ ಪೀಪಲ್, ಬಟ್ ವಾಟ್ ವಿ ರಿಯಲಿ, ವಾಟ್ ಈಸ್ ಅವರ್ ಪರಂಪರ? ಸೊ ಅವರ್ಸ್ ಈಸ್ ದ ವೇ ಪವನ್ ಜಿ ಸೆಡ್, ಸಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಯಹಾಂ ಪೆ, ಹಮ್ ಕುಚ್ ನಹೀಂ ಕರ್ತೆ, ಹಮ್ ಕರ್ತಾ ಭಿ ಹೈ ಔರ್ ಕರ್ತಾ ನಹೀಂ ಭಿ ಹೈ, ಯೇ ಕ್ಯಾ ಹೈ, ಯೇ ಪ್ಯಾರಾಡಾಕ್ಸ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ? ಸೊ ಯೇ ಸಬ್ ಸಮಜ್ನೆ ಕೆಲಿಯೇ ಯೇ ಸಬ್ ಚಿಂತನ್ ಹೇ ತೋ ತೋ ಇಸ್ಕಾ ಮೂಲ ರೂಪ ಕಾ ಚಿಂತನ್ ತಬ್ ಹೋಗಾ ಜಬ್ ಇಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಆತ್ಮಸಾತ್ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ ಹೇ. ಕ್ಯಾನ್ ವಿ ಚಾಲೆಂಜ್ ಅವರ್ ಸೆಲ್ಸ್? ಸೊ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್, ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಮತಿ ಪರಂಪರಾ ಬೀಜರಕ್ಷ, ಇಫ್ ಇಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಟು ಹ್ಯಾಪನ್, ಈಸ್ ಪಾಸಿಬಲ್ ಓನ್ಲಿ ವೆನ್ ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ಏಬಲ್ ಟು ಮೂವ್ ಅವೇ ಫ್ರಮ್ ಮೇನ್ ಸ್ಟ್ರೀಮ್ but still challenge mainstream. So this is the dichotomy we have to live with, but at the same time handle it. So iska moola swarup ka jo chintan hai, isme aapka koi important thing is to, you know, look at ourselves. Ultimate answer is what we can do as individuals, as the kind of roles that we have taken as teachers here. To iska vishay mein agar kuch ಪ್ರಾಮಾಣಿಕ ಸಂವಾದ ಜೋ ಜಿಸ್ನೇ ಭಿ ಕಲ್ ನಹಿ ಬಾತ್ ಕಿಯಾ, ಯಾರು ನಿನ್ನೆ ಮಾತಾಡಿಲ್ವೋ ಯಾರು ಇದನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಅವರು ಇದನ್ನು ಆರಂಭ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಪವನ್ ಜಿಯವರು ಇನ್ನೂ ಅವರ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಎರಡು ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಅನುಭವಿ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳಿಗೆ ಎರಡು ಮುಖ್ಯವಾದ ಕೋಶ ಓದಬೇಕು, ದೇಶ ಸುತ್ತಬೇಕು, ಅವೆರಡನ್ನೂ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಅವರು ಲಕ್ಷಾಂತ ಸಾವಿರಾರು ಗ್ರಂಥಗಳನ್ನು ಅಧ್ಯಯನ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಅವರ ಒಂದು ತೂಕವನ್ನು ನೀವು ನೋಡಿರ್ತೀರ. ಹಾಗೆ ದೇಶವನ್ನು ಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಎಲ್ಲರ, ಧರ್ಮಪಾಲಿಂದ ಹಿಡಿದು ಅನೇಕ ರಿಂಪೋಚೆಯವರು ಇರ್ಬೋದು, ಅಂತಹ ಇನ್ನೂ ಅನೇಕ ಹೆಸರು ಅವ್ರು ಹೇಳಿಲ್ಲ. ಅಂತಹ ಮಹತ್ವದ ಜನರ ಒಂದು ಅನುಭವವನ್ನು ಅವರು ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಇಂತಹ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇದನ್ನು ನಾವು ಹೇಗೆ ಉಪಯೋಗಿಸ್ಕೋಬೋದು ಇವತ್ತಿನ ಸಾರ್ಥಕ ಒಂದು ದಿನದಲ್ಲಿ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡೋಣ. ಮೇ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಕರ್ತಾ ಹೂ ಕೇಸ ಉನ್ಸೆ ಶುರು ಕರೆಂಗೆ, ಮಾಚಿತ್ ಆಪ್ ಶುರು ಕರೆಂಗೆ ಯಾ ಉನ್ಸೆ? ಹಾಂ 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 ಅದು ಎರಡು ಒಂದು ಆಪಾತತ ಅಂದರೆ ಮೇಲ್ನೋಟಕ್ಕೆ ವೈರುಧ್ಯ ಕಾಣುತ್ತೆ ಎರಡು, ಪ್ಯಾರಾಡಾಕ್ಸ್ ಅಂದರೆ ವೈರುಧ್ಯ ಅಂತ ಅರ್ಥ. ಡಕಾಟಮಿ ಅಂದರೆ ಒಳಗೊಂದೇ ಹೊರಗೊಂದು ಅಂತ. ಹಾಂ, ಸೊ ಎರಡು ರೀತಿಯ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಏನು ಕಾಣುತ್ತೆ ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ, ಇದನ್ನು ನಾವು ಮನಗಂಡಾಗ ಮಾತ್ರ ನಮಗೆ ದುಃಖ ಬರೋದಲ್ವಾ? ಅವ್ರು ಹೇಳಿದ್ದು ಅಷ್ಟೇ ಒಂದು ಮುಖ್ಯ ತತ್ವ ನಾನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇನೆ. ಸಾಧಾರಣ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಒಂದು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಕೆಲಸ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಬುನಾದಿ ಏನು ಅಂತಂದರೆ ಸೀದಾ ಸಾದ ಇರೋದು, ಅಂದರೆ ಸಹಜವಾಗಿರೋದು ಅಥವಾ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿರೋದು, ಅಥವಾ ಅವ್ರು ಹೇಳಿದ್ದು ಆರ್ಡಿನರಿ, ಇನ್ನೊಂದಿನ ಹೇಳಿ ಇಮಾನ್ದಾರಿ ಇರೋದು. ಇದು ಮೂಲಭೂತವಾದದ್ದು ನಮ್ಮ ಏನೇ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ. ಅದಿದ್ದ ತಕ್ಷಣ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ನಾನು ಎಲ್ಲಿದ್ದೀನಿ ಇವತ್ತು ಅಂತ. ಕೆಲವರು ತುಂಬ ಕೆಳಗಿದ್ದೀವಿ ಅಂದ್ಕೊಂಡಿರ್ತೀವಿ, ಕೆಲವರು ತುಂಬ ಮೇಲಿದ್ದೀವಿ ಅಂದ್ಕೋತೀವಿ, ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಕಡೆ ನಮ್ಮದು ಅವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತೆ. ಆ ಸಮಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬಂದರೆ ಆಮೇಲೆ ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೋದು ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗತ್ತೆ, ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಅಂತಲೂ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. ಸೊ ಇದು ಮೂಲ ಬೇರು ನಾನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಾಗೆ. ಸೊ ಪೂರ್ಣಪ್ರಮತಿಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಇದನ್ನು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರು ಇದನ್ನು ಮನಗಂಡ್ರೆ ನಮ್ಮ ದಾರಿ ಸುಗಮವಾಗಿರುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಮೇ ಅಭಿ ಪವನ್ ಜಿಕೋ ಪ್ರಾಸ್ತಾವಿಕ ಕುಚ್ ಬಾತ್ ರಕ್ನೆ ಕಲಿಯೇ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಕರ್ತಾ. ನಮಸ್ತೆ सबको नमस्कार. कल बहुत सारी बातें हमने कर दी. मैं बाद में जाके सोच रहा था कि एक तरह से सब कुछ आपके सामने मैंने जो भी दिमाग में आया, क्योंकि मेरे दिमाग में हर चीज़ जुड़ी हुई है, नथिंग इज इन आइसोलेशन, यू नो. तो दीज ऑल दीज थिंग्स दैट आई कल
मैनी पीपल कुड नॉट अंडरस्टैंड मी आई वॉज टोल्ड बिकॉज आई वॉज स्पीकिंग इन हिंदी एंड देन देर आर दर सेट ऑफ पीपल हु डू नॉट अंडरस्टैंड इंग्लिश सो आई विल ट्राई टू स्पीक इन बोथ द लैंग्वेजेस टूडे एज मच एज पॉसिबल तो कल यहाँ से जाने के बाद आई वॉज थिंकिंग अबाउट वॉट आई स्पोक एंड आई स्पोक अबाउट मैनी थिंग्स बिकॉज टू मी दे आर ऑल कनेक्टेड नॉर्मली आई फाइंड ज़्यादातर मैं ये देखता हूँ कि लोग स्कूल या एजुकेशन को शिक्षा को अलग एक कटघरे में एक श्रेणी में अलग रख देते हैं और बाकी जिंदगी जो हम जीते हैं सांसारिक जीवन और आध्यात्मिक जीवन ये दोनों को भी अलग कैटेगरी में रख देते हैं और ये भी एक रोग है दिस इज अ डिजीज आई थिंक विच हैज स्टेम्ड आउट ऑफ मॉडर्निटी आधुनिकता से निकली हुई बीमारी है वो दुनिया जिसमें आधुनिकता अभी तक घुसी प्रवेश नहीं किया था उस दुनिया में जीवन मुझे ऐसा लगता है कि एक होमोजीनियस एक होमोजीनियस नहीं कहना चाहिए एक जुड़ी हुई माने घर अलग ऑफिस अलग स्कूल अलग घर अलग पढ़ाई अलग बाकी शेष जीवन अलग ऐसा नहीं था आप कुछ समय ध्यान पूजा करते होंगे वो बात अलग है लेकिन बाकी समय ध्यान पूजा से कोई मतलब ही नहीं है ऐसा नहीं था उसमें उसका उसका समावेश था उसकी जो समझ वहाँ से निकली उसको वहाँ पे उसका कोई ना कोई उसका असर इन्फ्लुएंस उसका उपयोग ये सब होता था चीज़ें आपस में जुड़ी हुई थी ऐसा मुझे लगता है ये जो आधुनिकता है इसने हमको हर तरह से काटा है यानी हम सोचते भी उसी ढंग से हैं जैसे स्कूल में होता है अभी फिजिक्स पढ़ेंगे अभी मैथ्स पढ़ेंगे अभी इंग्लिश पढ़ेंगे अभी संस्कृत पढ़ेंगे ये जो डिज़ाइन है ये भी कहीं ना कहीं आधुनिक डिज़ाइन है मुझे लगता है पहले मैंने सुना है कुछ लोगों से कि अगर गणित की पढ़ाई हो रही है तो 5 दिन 7 दिन गणित की पढ़ाई हो रही है ना और उसमें कुछ और फिलॉसफी भी आ गई तो उसकी भी चर्चा हो रही है उसमें संस्कृत भी आ गई तो चलता है ये ऐसा कटघरे में अलग अलग एकदम शार्प डिविजन्स नहीं होते होंगे पहले मुझे ऐसा लगता है और मुझे लगता है वैसा अभी भी हमको प्रयास करना चाहिए लेकिन वो एक पर जीवन भी ऐसा ही हो गया जैसे हम काम पे जाते हैं चाहे वो स्कूल का काम हो चाहे वो ऑफिस दफ्तर का काम हो या फैक्ट्री का काम हो तो वो काम अलग है फिर घर में आके कुछ अलग है और फिर दोस्तों के साथ कुछ अलग है रिश्तेदारों के साथ कुछ अलग है हर जगह हम अलग अलग मास्क अलग अलग मुखौटा पहन के रहने की ऐसा लगता है ये ऐसा ही होना चाहिए आई मीन ये नेचुरल लगने लगा है जो मोस्ट अननेचुरल है एकदम कृत्रिम है वो स्वाभाविक लगने लगा है हम एक सेकंड में अपना मास्क बदलने के आदि हो गए हैं कि जैसे ही स्कूल से बाहर गए तो दूसरा मास्क आ गया और फिर कहीं और गए फिर एक तीसरा मास्क आ गया और ये फटाफट होता है बच्चों को ट्रेनिंग मिल जाती है तो बड़े होते होते हम सब बढ़िया एक्टर बन जाते हैं लेकिन अगर हम थोड़ा ध्यान देंगे तो ये एक तरह की हिंसा है ये एक तरह की वायलेंस है अपने साथ भी और अपने स्व के साथ बॉडी के साथ नहीं बट अपने स्व के साथ और दूसरे के साथ भी वायलेंस है क्योंकि दूसरे को कभी पता ही नहीं चलता है कि हम है क्या मास्क पहने हुए रहते हैं तो दूसरे को डीप डाउन वो कभी भी हमको फुल्ली ट्रस्ट नहीं करता डीप डाउन वो पूरी तरह से हम पे विश्वास नहीं करता कर भी नहीं सकता क्योंकि उसको पता है तो मास्क पहना हुआ है क्योंकि मैं भी पहना हुआ हूं वो खुद पे भी विश्वास नहीं रह गया है आदमी को ये जो आत्मविश्वास की हम बात इतना करते हैं
ये आत्मविश्वास है, मेरे आत्म पे मेरा विश्वास, मेरी समझ पे मेरा विश्वास कि दो और दो चार है, ये मेरा ही समझ है, दुनिया बोले पांच तो भी फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज आई नो दिस इज राइट। इससे जो विश्वास जनित होता है वो विश्वास मॉडर्न दुनिया में मुझे बहुत रेयर दिखाई देता है। हम लोग बहुत अपरूटेड, रूटलेस, विश्वासलेस, कॉन्फिडेंसलेस ऐसे लोग हैं। ऑफ कोर्स वी शो अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस, हम दिखाने में बहुत कॉन्फिडेंट हैं हम लोग, क्योंकि मास्क है तो, और वो कॉन्फिडेंस सिर्फ कंपैरिजन बेस्ड है, एक से दूसरे की तुलना करके। और तुलना का आधार क्या है? तुलना का आधार हमने नहीं तय किया, क्योंकि जब तुलना करेंगे आप एक का दूसरे से, कंपैरिजन करेंगे, तो कोई आधार होना चाहिए, बिना आधार के कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता। जैसे आप बोलेंगे कि ये कमरा और वो कमरे के बीच में अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो कोई आधार होना चाहिए, साइज का आधार, डेकोरेशन का आधार, रंग का, रोशनी का आधार, कोई ना कोई आधार होना चाहिए कंपैरिजन के लिए। तो आधार जिस पे तुलना दुनिया कर रही है, आज की दुनिया, वो आधार हम नहीं तय कर रहे, वो आधार कई अदृश्य शक्तियां तय कर रही है कि ये अब फैशन का कपड़ा है, ये हम नहीं तय कर रहे, ये कोई और तय कर रहा है। और फिर वो आधार बन जाता है हमारे एक दूसरे से कंपेयर करने का। हमारी अपनी सौंदर्य दृष्टि विकसित ही नहीं हुई है, तो हम कौन सी, हमारे सौंदर्य दृष्टि के नाम पे क्या है? फैशन, जो चलता है, और हम इसके बारे में सोचते भी नहीं है, हम उसको अडॉप्ट करते हैं जैसे ब्लॉटिंग पेपर अडॉप्ट करता है, सोखता है विदाउट थिंकिंग। तो वी थिंक हम सोचते हैं कि हम सोच रहे हैं, पर हम सोच नहीं रहे हैं, हम मौलिक रूप से सोच नहीं रहे हैं। उसमें बाधाएं जो है, मैं ये मानता हूं, क्योंकि मैं बहुत लोगों को जानता हूं जो लोग परंपरा की बहुत बातें करते हैं। मैंने कल भी आपको बताया कि तीन मैंने बड़ी कॉन्फ्रेंसेस की थी, जिसमें बौद्ध धर्म के लोग, जैन धर्म के लोग, हिंदू परंपरा के लोग, और आधुनिक परंपराएं मैं उनको कहता हूं, जैसे कृष्णमूर्ति जी की परंपरा भी बन गई है, वो परंपरा के खिलाफ उन्होंने बहुत बोला लेकिन उनकी भी परंपरा बन गई। तो वो इस तरह के लोगों को भी हम लेके आए, अच्छे लोग थे। ये एक श्री एम है, उनके पत्नी भी आई उस कॉन्फ्रेंस में, लेकिन कहीं किसी को आधुनिकता की कोई समझ नहीं थी। और मेरा ऐसा पक्का विश्वास है कि आधुनिकता और परंपरा में, हिंदी में कहा एक फ्रेज है, 36 का आंकड़ा है, 36 माने तीन ऐसे लिखते हैं और 6 ऐसे लिखते हैं, माने दे आर ऑपोजिट ईच अदर, उसमें कोई मेल नहीं है। तो परंपरा और आधुनिकता ऐसी ही है। ये बात, अगर हम परंपरा की बात करते हैं तो ये हमको हम अभी कुछ ज्यादा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम आइसोलेशन में नहीं रह सकते, हम बबल में नहीं रह सकते। हम जैसे ही एक अपनी बनाई दुनिया के बाहर जाएंगे, वो पूरी आधुनिकता हमको घेर लेती है, यहां भी घेरती है। यहां जो आप प्रयास कर रहे हैं, ऐसा नहीं मानिए कि आप आधुनिकता से अछूते हैं, नहीं, आपको सिलेबस, आपका कोर्स, आपके एग्जाम, ये सीधा सीधा है जो आपको बाध्य होकर के, आप नहीं चाहते हुए भी आपको कुछ ना कुछ उसमें से फॉलो करना पड़ता है। फिर हम कुछ रास्ता निकालते हैं, वो अलग बात है, लेकिन वो घेरे हुए तो है उसमें। वो घेराव कहाँ से है? वो सिर्फ स्टेट से नहीं है, वो पेरेंट्स से भी है, वो टीचर्स से भी है। हम भी उसमें दबाव बना रहे हैं, क्योंकि हम उसी से निकल के आए। तो ऐसा नहीं मान सकते कि हम पुरुप्रति प्रमति में आ गए या कोई एक पारंपरिक स्कूल में आ गए तो हम एकदम शुद्ध हो गए, बुद्ध हो गए, ऐसा नहीं है। हम वी आर ऑल कैरिंग बैगेजेस, हमारे अंदर जैसे भूत बैठता है, पकड़ लेता है, वो भूत हमारे अंदर भी है। तो इस बात को पहचानना, इस बात से बिना डिप्रेस्ड हुए इसको पहचानना, दुख जो अभी श्रीनिवास ने कहा, ये दुख है कि हम कभी कभी, हमको लाचारी लगती है, हम करें क्या फिर,
और वो प्रेशर सिर्फ स्कूल का नहीं है, पूर्ण प्रमति में नहीं है, वो प्रेशर हमारे हस्बैंड वाइफ बच्चे सास ससुर जो रिश्तेदार हैं मित्र हैं वो सब ऐसा ही है। और कभी कभी ये आपको बहुत लोनली फील कराएगा, बहुत अकेला महसूस कराएगा। मैं विश्वास से बोलता हूँ, आप कितना भी मुस्कुराइए लेकिन अगर आपने इसको महसूस किया है तो ये आपको ये जो एक अननोन प्रेशर, एक अननोन लोनलीनेस, एक अननोन अकेलापन, इन योर ओन होम समटाइम्स यू फील लोनली, यू नो, बट इफ यू फील कन्विंस्ड, अगर आपको लगता है ये रास्ता, मेरे जैसे आदमी से आप पूछें, देखिए मैं पैंट पहनता हूँ, कमीज पहनता हूँ, अंग्रेजी बोलता हूँ, है ना, तिलक भी नहीं लगाता हूँ, कोई लगा देगा तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं लगाता नहीं हूँ ना, हाँ, परंतु मेरे को आधुनिकता की अच्छी समझ, और जितना मैं आधुनिकता को समझता हूँ मुझे 80% बीमारी आज के जमाने की उससे जुड़ी हुई लगती है। हम बहुत एक परंपरा से, मैं करीब 8 साल उसके साथ रहा, उसका नाम है मध्यस्थ दर्शन, मेरा पूरा तन मन धन मैंने उसमें झोंक दिया, और बाद में मेरे बहुत कुछ उससे मिला, बहुत मैं कृतज्ञ हूं जो मुझे उससे मिला, बहुत बड़ा एक कॉन्फिडेंस उससे मिला मुझे कि ये समझ में आया कि मैं समझ सकता हूं, मुझे ना किताब की जरूरत है, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं खुद समझ सकता हूं, और मैं मेरे में ये क्षमता है कि मैं सही और गलत का चुनाव कर सकूं। इतनी समझ मुझे, ये बात की पहचान मुझे उस परंपरा से मिली। लेकिन समस्या ये आई कि वो भी आधुनिकता की बात नहीं करते, और वो बहुत सारा जहां पे श्रीनिवास जी थे IIIT में, उसके बहुत कोर्सेज लगे वहां पे, और मेरा उधर एक ही प्रॉब्लम था कि आप ये सब कुछ कर रहे हैं, बढ़िया बात है मूल्य शिक्षा के नाम पे, लेकिन आप जब तक आधुनिकता को नहीं समझाएंगे बच्चों को, तब तक वो उसी दलदल में फिर से जाएगा। एक ईमानदार आदमी बनके एक बेईमान कंपनी में काम करेगा, एक ईमानदार आदमी एक बेईमान कंपनी में काम करता है तो उसका असर क्या होता है। और फिर हम हिंदुओं की एक कमजोरी है, हम ये मान लेते हैं भाई मैं तो ठीक हूं ना, बाकी होगा कुछ भी, उससे हमको क्या लेना देना, वी बिकम वेरी इनवर्ड लुकिंग। तो होता क्या है, समाज एक तरफ चलता है, हम अपनी दुनिया में रहते हैं, समाज का 1000 साल से जो हाल हुआ है वो तो हम देख ही रहे हैं। तो ये एक ईमानदार आदमी एक बेईमान जगह काम करके उसको ये आंख मूंद लेता है, उसको पता भी नहीं चलता कि यहां बेईमानी हो रही, क्योंकि उसको सिस्टम की कोई समझ नहीं है, उसको मॉडर्निटी की कोई समझ नहीं है, इसलिए वो अपनी दुनिया में मस्त है। फिर वो थोड़ा बढ़ता है तो अपने परिवार तक, और परिवार छोटे हो गए, परिवार तो वो परिवार तो नहीं रहे जो परिवार जिसको परिवार कहा जाता था, वो तो परिवार तो क्या है, हस्बैंड वाइफ और 2 बच्चे, 2 भी अभी नहीं, 1 अभी ऐसे भी हो गए कि नहीं बच्चे अभी भी नहीं पैदा करना, हमको तो अडॉप्ट करना है, क्योंकि वो 9 महीने की तकलीफ कौन सहेगा, छुट्टी भी लेनी पड़ेगी ऑफिस से, तो पैसे भी कम हो जाएंगे, तो बना बनाया मॉडल ले आओ घर पे ना, तैयार माल, ये हो रहा है, दिस इज नॉट अ जोक, इट इज हैपनिंग ऑन अ वेरी लार्ज स्केल, दिस इज हैपनिंग एट अ वेरी लार्ज स्केल। ये मेरा दुख का कारण, ये सब चीजें जब मैं देखता हूं तो है, और इसी दुख से ये बात निकली है कि कोई मुझे पूछे कि तुम कर क्या रहे हो, तो जो भी मैं कर रहा हूं ये भी करना ही है, लोग बोलेंगे ये तो करना नहीं है, मैं इसको करना मानता हूं, है ना, अगर 100 में से 2 आदमी को भी कुछ बात छू जाए तो मैं खुश हूं, और नहीं छुए तो भी मैं खुश हूं, क्योंकि मुझे मेरे पास चॉइस ही नहीं है, दिस इज व्हाट आई एम डूइंग इज अ चॉइसलेस चॉइस, देयर इज नो अल्टरनेटिव फॉर मी एनी मोर,
क्योंकि आई डोंट सी एनीथिंग एल्स, आई सी दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड ओनली थिंग टू बी डन इन टूडेज मैडनेस. सो एनी वे, ये बात बोल के मैं अब दो चीजें कर सकता हूं. मेरे दिमाग में कुछ था कि कल मैंने बहुत चीजें टच अपॉन की है, बट कोई भी बात को बहुत ज्यादा उसकी गहराई में नहीं गए, परंतु हॉरिजॉन्टल कनेक्शंस तो आपको दिखाने का मैंने प्रयास किया, सब में संबंध है, लेकिन उसकी डेप्थ में नहीं गए. तो डेप्थ में किसकी डेप्थ में जाऊं ये मुझे नहीं मालूम. ऑल आर इंटरकनेक्टेड. आप अगर कोई टिप्पणी करें, जो चीज आपने सोच, आप हाउ पे अभी मत जाना, ये रिक्वेस्ट है मेरा कि अभी हाउ वाले क्वेश्चन मत करना. आप डोंट थिंक ऑफ इमीडिएटली डूइंग इट विद द चिल्ड्रन कि हम अब कैसे बच्चों के साथ क्या करें, उसको भूल जाइए. इसको आप अपने अंदर जो बात हुई है, मेरा निवेदन है अपने अंदर उसको डालने की, उसमें क्या खलबली मच रही है, व्हाट मेक्स यू अनकंफर्टेबल, या आपको उसका उसमें बैठ नहीं रहा, गड़बड़ लग रहा है, या समझ में तो आ रहा है लेकिन फिर कुछ दुविधा आ रही है कि नहीं नहीं बट ये तो है, ठीक तो है, लेकिन कैसे, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा. इस तरह का जो इश्यूज अगर क्रॉप अप हो रहे हैं, वो उसी के क्रॉप अप होंगे जिसने इस पे थोड़ा ध्यान दिया होगा. तो वो अगर कुछ बोले तो मेरी एक तो वो तरीका है, फिर मैं उस बात से जोड़ करके आगे बढ़ूंगा, और नहीं अगर ऐसा नहीं है तो मेरे पास कुछ चीजें हैं जो मैं आज आपसे उसके बारे में बात करना चाहता हूं, लेकिन वो अभी मैं आपसे सुनने के बाद इंट्रोड्यूस करूंगा. आपके पास कुछ हो तो आप बोले, बेझिझक बोलिए. देखिए हम सब एक ही नाव में हैं, कोई सुपीरियर इन्फीरियर है नहीं. मैं यहाँ बैठ गया इसलिए मैं श्रीनिवास थोड़ा मेरे बात, वो तो आएंगे तो सम्मान के रूप में बोलना पड़ेगा ना किसी के बारे में, तो उससे आप आक्रांत मत होइए, उससे प्रभावित मत होइए, खुल कर बोलिए मैं आप ही जैसा हूं. और अगर थोड़ा थोड़ा सा एक आध कदम आगे हूं तो कभी तो आप जब आपकी उम्र थी तो ऐसा ही था, आप ही जैसा ही था. इसलिए कोई एकदम बेझिझक होके खुल करके आप बोलेंगे तो मुझे मदद मिलेगी टू गो डीपर इनटू दैट पर्टिकुलर इश्यू दैट यू हैव थॉट ऑफ. और मेरे को रोकिए आप लोग जब बात समझ में नहीं आए, चाहे वो हिंदी हो अंग्रेजी हो, हिंदी के भी बहुत सारे शब्द आपको नहीं पूरी तरह से समझ में आते होंगे, आप मुझे रोक दीजिए. और क्योंकि बात कहीं से पकड़ में आ जाए, ये होलोग्राम की तरह है. होलोग्राम देखा है ना आपने, मतलब उसके छोटे भी उसी सब बात जुड़ी हुई है. नथिंग इज यू नो अलग, ये ट्रेनिंग प्रोग्राम नहीं है. तो आप आपको जो भी बात छुई हो, परेशान की हो, आपने सोचा हो, उसको थोड़ा बताएं. आई कंसिडर Why I come to Purna Pramati? हाँ, मैंने कहा मेरे पास कोई alternative नहीं है. हमको कई स्कूलों से कभी कभी लोग बुला लेते हैं, लेकिन दिल्ली में बहुत सारे फैंसी स्कूल हैं, नोएडा में बहुत फैंसी, माने उसमें स्विमिंग पूल भी है और उसमें एयर कंडीशन है पूरा क्लासरूम और क्या सब कुछ, दो चार ऑडिटोरियम है, तो वहाँ कोई कभी कभी वहाँ भी बुला लेते हैं. मैं बहुत उम्मीद से नहीं जाता वहाँ, चला जाता हूँ पर क्योंकि मुझे ये लगता है मैं तो इंडिविजुअल टीचर से बात कर रहा हूँ, एक एक टीचर से बात कर रहा हूँ, तो कोई टीचर तो वहाँ भी हो सकता है जिसको बात छू जाए, लेकिन उसमें सिस्टम कुछ बदलाव करेगा बड़ा मुझे नहीं लगता, नहीं कोई उम्मीद नहीं है. यहाँ पे वो मालूम सिस्टम बैठा है तैयार करने के लिए, ये मुझे मालूम है. तो यहाँ मैं बहुत उम्मीद
और बहुत आशा और एक तरह का मेरा योगदान देने में आता हूँ इस तरह की जगह पे, कि जहाँ पे क्योंकि ये दिस इज अगर कोई इम्पोर्टेंट काम है तो ये वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्क इज दिस, कि आप ये बात अगर समझ लें एंड देन अगर यू कैन टच इवन 5 चिल्ड्रन और 5 अडल्ट्स हूएवर डजंट मैटर इट विल बी अ रैट रेस से बाहर निकाल दीजिए लोगों को, इतना ही कर दीजिए कि ये जो रैट रेस चल रही है अंधाधुन दौड़ चल रही है आधुनिकता की उसमें एक आदमी और ये बेमतलब का डर है, माने वो डर सिर्फ इस बात का कि ये भी दौड़ रहा है वो भी, अरे मैं नहीं दौड़ूंगा तो मैं पीछे रह जाऊंगा, यही डर है। और जब वो रुक करके जरा साइड स्टेप कर जाता है दौड़ने लगता है तो उसको मजा आने लगता है कि अरे क्यों पागल की तरह दौड़ रहे, कोई जरूरत ही नहीं थी अभी तक दौड़ने की, देयर वाज नो नीड। हमारे रिम्पोचे जी बोले एक दिन हमको कि ये स्टेपिंग आउट, वो स्टेपिंग आउट क्या बोलते हैं, क्या किसको बोले, तो वो बोले एक ब्रह्मपुत्र है ना, ब्रह्मपुत्र जैसी कोई दूसरी नदी नहीं है, मतलब इट्स लाइक अ सी, समुद्र की तरह एक छोर से दूसरा छोर भी कहीं कहीं दिखाई नहीं देता। ब्रह्मपुत्र बह रही है बहुत वेग से, बहुत स्पीड से, और हम जैसे लोग हम उसमें तैर रहे हैं दूसरी तरफ, उल्टे तरफ जाने को, वो बह रही है नॉर्थ टू साउथ और हम साउथ टू नॉर्थ बहना चाहते हैं उल्टी दिशा में, मेन स्ट्रीम बह रही है नॉर्थ टू साउथ, वो मेन स्ट्रीम है और हम बोल रहे नहीं हम तो साउथ से नॉर्थ हमको जाना है, सब दुनिया पैंट पहन रही है हम तो लुंगी पहनेंगे, वेस्ट ये चोटी भी रखेंगे और हम ये भी करेंगे वो भी करेंगे, और दुनिया बोल रही क्या पागल हो गए क्या, और हम उधर कर रहे हैं और थोड़ी देर बाद थक जाते हैं। थकने के बाद दो ही ऑप्शन है, या तो डूब जाओ या उसी के साथ बहने लगो फिर से। दिस इज द पावर ऑफ मेन स्ट्रीम, दिस इज, जो लोग इसको महसूस करते हैं उनको पता है ये कितना स्ट्रांग, इनविजिबल बट वेरी स्ट्रांग। अब क्या तरीका है, तो वो बोले तरीका एक ही है कि आप ब्रह्मपुत्र के एक किनारे में एक छोटी बहुत पतली एक ऐसा नहर बनाइए, टेढ़ी मेढ़ी सीधी मत बनाइए, टेढ़ा मेढ़ा एक यहां से यहां, और अब उस नहर में आप उल्टी दिशा में जा सकते क्योंकि उसमें वेग कम हो जाए, इसको स्टेपिंग आउट। तो जब उस नहर में आप चले जाते हो तो आपको लगता है तो कितना आराम है, एक हम स्ट्रगल कर रहे थे इतना, वो स्ट्रगल रैट रेस का स्ट्रगल। तो कैन यू इंस्पायर सम पीपल टू स्टेप आउट, कैन पूर्ण प्रमति डू इट एंड गिव देम दैट स्ट्रेंथ टू स्विम, तो फिर भी करना पड़ेगा, फिर भी तैरना पड़ेगा, तो तैरना सिखाइए और हिम्मत दीजिए। हम कभी कभी सोचते हैं, मैं कोई बोलता है कि आप कौन हो, तो मैं बोला मैं एक धोबी हूं, एक धोबी था एक गांव में, वो तालाब के पास बैठ के कपड़े धोता था, और गांव के बच्चे आते थे, उसका रेपुटेशन था कि ये तैरना सिखाता है, तो वो गांव के बच्चे आते थे तो बोलता था हाँ जाओ तालाब में बैठ कूदो हम आते हैं हम यहीं बैठे, और बच्चे बहुत से होते थे एक दूसरे से सीख जाते थे, बहुत लोग सीख गए तैरना। एक दिन एक बच्चा डूबने लगा तो सब लोग बोले कि उसको धोबी को कि तुम जाके बचाओ उसको, बोला मुझे तैरना नहीं आता, तो बोले तुम अरे इतने लोगों को तुमने तैरना सिखाया, बोले मैंने हिम्मत दिया सबको, सबको हिम्मत दिया, हिम्मत देने से सीख गए। तो हिम्मत देना भी बड़ी बात है, ये जो है ये बहुत बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है जिसमें हम जी रहे हैं, कॉम्प्लेक्स नहीं कॉम्प्लिकेटेड है, तो हमको युक्ति सोचनी पड़ेगी, सीधे सीधे सोचने से नहीं होने वाला है, युक्ति भी लगानी पड़ेगी, विवेक भी रखना पड़ेगा और युक्ति भी लगानी पड़ेगी और अपने को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। तो आप कुछ बोलिए, कुछ तो बोलिए।
जो कुछ भी आपने बोला इट रेजोनेटेड मी विथ मी इन अ वेरी डीप सेंस दैट आई स्टडीड वेरी हार्ड यू नो गोइंग इन टू टॉप कॉलेजेस वॉज वन ऑफ माई बिग एम्स आई वेंट देर आई गॉट इन टू IISc सो दैट वॉज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आई फेल्ट लाइक आई हैव रीच्ड द पीक दिस इज द बेस्ट सो ऑल माई एफर्ट्स एंड एवरीथिंग इज फुलफिल्ड नाउ लाइफ इज सेट दिस इज वॉट आई वर्क फॉर एंड नाउ एवरीथिंग विल बी गुड बिकॉज एवरीबडी टोल्ड मी दैट यू नो इफ यू स्टडी हार्ड put in your everything and if you go to such places then it's everything is going to be perfect right not right so just after I thought that I have you know gone to the best and everything is going to be okay suddenly I started realizing like this is not what I expected this is not it's not that IISc was bad no It is just that my expectation of IISc was very different. And when I did not get what I want, I did not know how to handle myself. It's like, this is not what I worked for. This is not what I put all my efforts, blood and sweat into. Why life is treating me like this? So I did not have an answer to any of these things. So I did not know what to do. I was completely lost. I don't know how many of you could relate to that feeling that and that is one unfortunate thing that I would want to tell you that even in places like IISc's and IITs students are not happy you know they are very lost not everybody but quite majority of them they don't know how to simply be happy okay I started doing many things in IISc which I did not think I would do I started cooking, climbing trees, you know, going to gym, doing things that I have never tried before. Because I had lost complete interest in, you know, all the project works and all working. So I'm like, okay, fine, I'll do this. I did not have any sense of direction. Companies are coming for interview, I'm not at all preparing. Like, okay, do I want to go to a company? I don't know. So it took so I was also eventually I want like because of the flow sir said right so everybody is preparing so you do something got into a company but deep down this thing that thing of not being satisfied with where I am and not knowing what to do okay so very confused and very people looked at me and then like hey man you've got everything you've got such a good package you know you are very young and you are earning so much you have no baggages parents are settled oh your life is settled awesome right so but deep down I was not happy so that is when I started looking for answers elsewhere so I found some interesting people And finally, I don't know how, like, I was watching Sadhguru's videos even during my M.Tech. Somehow, whatever he said had a resonance. So, one day I thought, okay, I'll just go to this yoga center. People have been talking, so I'll just go there. So, yeah, the experience of that place and the state I was in, it is very hard to put it in words. But I was touched by something much more deeper. It suddenly made sense to me. So I did inner engineering, did Shambhavi, did many other Hatha Yoga courses and other things. So suddenly everything was so joyful. I am like smiling and you know mopping. I'm smiling and cooking. It is very Yeah, it is very hard to put those words very hard to put it in words. But then after a while, I just looked back and then, okay, what do I do with this life? Suddenly there is no fear. Okay, and then
I was in a very good company, like my manager and company as such. I was working in NVIDIA and it is one of the best companies. But somehow it felt like, okay, this is not my cup of tea. So I got married and, you know, I quit my company. And it is not that there was no resistance. There was a huge resistance. That luckily my wife was cooperative, but with parents there was a huge, huge resistance. But somehow this thing that after being in that rat race and going through all that, it feels so much easy to, you know, just look back and see that there's no point doing this. And so one of the things, as sir was telling, I would want to tell that I am here for that, sir. So I am here in Purna Purvati to show that you don't need to be in the rat race. It is not that software engineering or, you know, software job is just bad. It is just that our children are choosing it without thinking whether they want to become that. See, that is the problem. It is like tomorrow I'll say everybody have to be musicians. Learning music is very good. It is that I don't know what. Okay, now go, everybody do this. Why? Can't we? So we are in that compulsive state that everybody was telling me that, you know, oh, you've quit this job, now what will happen to you? Have you planned your future? You're earning so less. You're earning less than one third of what you used to earn. Oh my God, you're done. You're doomed. Right? Not really. I am leading one of my happiest days. And I am in a place where I know I'm in a right place. And there is so much of, it is not that each day morning I wake up, tomorrow I need to know. It's like, okay, today is a good day. What do I do now? How do I improve myself? So each day I look up to that day. Right? And you could interact with all the rat racers, right? It's like, thank God it's Friday mode. Like Monday, I need to go sit in the desk, do something. I'm doing something which doesn't mean anything to me. How can life be fulfilled? It's so sad, right? You're doing something that doesn't mean a thing. So, do we want such a future for our kids? At least, I feel definitely not. So, in that sense, that is like, I am teaching math, because math is something that I like. On a deep down, this thing, this is what I want to touch students, that you can be different. So even this, like when I started doing yoga, many things changed about me. The way I dress myself, the way the cloth behaves on my body, you know. I suddenly moved into traditional dresses. It was not that somebody compelled me to do it. Suddenly I know what this jeans, how it behaves on my body. It's not good. You know, I could feel that. It is like once you see it, it is very evident. You would not want to do it. It's like when the sunlight is there, you move in that direction. Right? So yeah, I do get that modernity, right? It is like so everybody is looking at me like, what is wrong with this guy? Something is really wrong with him. He was good. Suddenly he became this. So that is okay. that they see me smiling and being, you know, happy. There is a question mark that I want to put. You are telling all this will lead to happiness, but does it really? I just want to put that doubt in their mind and I'll leave them. So one thing is, sir, you are telling like the forces are like that, you know, how to go against, how to fight. I think we don't need to fight. Why do I need to fight? I just need to be joyful, happy, doing whatever I do. So, right?
and people will naturally, once this has happened to me, like even in a small thing, people come to me and ask like, okay, what do you do now? How is it? And many people are happy. Oh, I am in this rat race. They don't say it out loud, but they internally feel that, okay, this person is doing what he likes. Oh, very nice. You know, that resonance is there. So I think by elevating ourselves, but by showing that, you know, we enjoy what we do, we love what we do, we are happy where we are satisfied, right? And naturally people will follow. It's a natural thing, right? Why wouldn't they follow? Yeah, of course, it's not that there will not be any resistance, but it might take some time, but I feel like people will fall in or see this. So instead of, I totally agree that understanding modernity is important because it is there. It is something which needs to be understood and dealt with rightly. For that, understanding it, we can if we want to give an appropriate, if we want to solve something, we need to understand the problem. So if we don't understand modernity, we will not be able to handle it properly. So in that sense, I feel that understanding modernity is necessary. So it was very nice that even though we did not go to any depth, I could see that there is so much interconnect and we are not in isolation here. So it needs to be understood. We all need to spend time on this, but I feel like the most important thing is if we are able to be this way, students will anyhow want to, you know, mimic it. So I am here as a teacher because I was touched by a teacher. I was deeply touched by a few teachers who changed my life. That is why I am here. So if we could do it so that the next generation will take it even more further, I think we would. It would be like a blissed or a satisfied, lives for us. So yeah, with that I would want to give back to sir. था कल आप बोलते एक गांव में आप पढ़ाई कराते थे उस समय महिलाएं बोले ये बच्चे घर का भी नहीं घाट का भी नहीं होते हैं। बाद में थोड़ा सा वो स्टोरी छूट गया इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। उस समय आपके मन में ऐसा एक प्रश्न नहीं आया क्या मैं बच्चों को ग्रामीण जो चेष्टाएँ है उसके साथ साथ उनको मॉडर्न एजुकेशन भी मैं दिलवाता हूँ ऐसा सोच के आप आगे जा सकते थे वो क्या हुआ बाद में आप कुछ सोचा या नहीं वो एक प्रश्न था। अब दूसरा एक प्रश्न है अभी हमारा पूर्ण प्रमति में अभी पूर्ण प्रमति 12 साल बीत चुके हैं तभी हमारा बच्चे 12वीं अभी पार कर रहे हैं तो उनको हमें हायर एजुकेशन जाना है हायर एजुकेशन देना है तो आप तो पूर्ण प्रमति से बहुत साल से परिचित है पूर्ण प्रमति कैसा चल रहा है आपको पता है तो हमारे बच्चे आगे उन्नत शिक्षण के लिए क्या पढ़ना है क्या पढ़ के उन्होंने आगे जा सकते हैं हमारा पूर्ण प्रमति का जो उद्देश्य है वो भी सफल होना चाहिए बच्चों को भी आगे इस मॉडर्न लोक में भी आगे चलना है तो हम क्या उन्नत शिक्षण के लिए क्या ले सकते हैं आगे आपका जो पहला प्रश्न था वो हाँ मुझे मैंने उसको बीच में छोड़ दिया उसका बैकग्राउंड तो आपको बताया कल बैकग्राउंड ये था कि मैं तो शहर का आदमी था कलकत्ते में पढ़ा था फिर IIT गया था अंग्रेजी बोलता था पैंट कमीज पहनता था
तो हम में एक एरोगेंस थी जिसका मुझे पता नहीं था कि मैं जानता हूं ये बच्चों को पढ़ाना कौन सी बड़ी बात है। उसके बाद जब ये महिलाओं ने कहना शुरू किया कि ये सब बच्चे बर्बाद होते हैं पढ़ाई लिखाई करने के बाद, वो घर के भी नहीं घाट के भी नहीं, बहुत सारी, उस पर हमने एक किताब भी, हम लोगों ने एक केस स्टडी लिखा है, आपके पास है कि नहीं मुझे मालूम नहीं, मैटर ऑफ क्वालिटी के नाम से, अगर नहीं है तो मैं भेज दूंगा, उसको थोड़ा देखना चाहिए। तो उसमें उसको भी थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ, ये बात है 90s, हमने वो केस स्टडी जब किया, ये बातें तो पुरानी है लेकिन केस स्टडी हमने किया 97 के आसपास। उसी समय जॉन ड्रेस करके एक इकोनॉमिस्ट है दिल्ली, ये आप मुझे याद दिला दिए फिर मैं कहीं और चला जाऊंगा पर वो जुड़ी हुई बात। तो जॉन ड्रेस और अमर्त्य सेन जो दोनों इकोनॉमिस्ट हैं, जॉन ड्रेस दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, इन्होंने एक बहुत बड़ी एजुकेशन रिपोर्ट की थी उसी जमाने में, उसका नाम था प्रोब रिपोर्ट, ऑल इंडिया लेवल पे किया था और उसका बहुत चर्चा हुई, सब अखबारों में मैगजीन में वो रिपोर्ट आई और उसमें उन्होंने ये दिखाया कि हमारे देश की शिक्षा व्यवस्था खराब है और उसके कुछ पैरामीटर्स उन्होंने दिए जिस पे उन्होंने मूल्यांकन किया था, जैसे स्कूल की बिल्डिंग, टॉयलेट, फर्नीचर, टीचर्स, अटेंडेंस वगैरह वगैरह, जेंडर रेशियो, कास्ट का प्रॉब्लम, ये सब। हम लोगों ने उस रिपोर्ट को देखा और हमने जो हमारा जो था वो हमने ये पाया कि अगर आप गांव के आदमी से ये पूछते हो कि क्या आप अपने बच्चे को स्कूल भेजना चाहते हो तो 99% लोग बोलेंगे हाँ, अगर वो 80 साल के हैं तो शायद बोलेंगे ना, लेकिन अगर 50-60 साल से कम उम्र के हैं तो सब बोलेंगे हाँ। अगर आपका प्रश्न क्या है, क्या आप अपने बच्चे को स्कूल भेजना चाहते हो, बोलेंगे हाँ। पर आप ये प्रश्न मत पूछिए, आप उनसे पूछिए कि ये जो बच्चा आपका स्कूल जा रहा है आप खुश हो, उसमें जो परिवर्तन हुआ है, उसमें जो चेंज हुआ है, खुश हो उससे। अगर वो आपसे सहज है, यानी वो ये नहीं मानता कि आप बहुत जल्दी में हो, आप उसकी बात को नहीं समझोगे, अगर उसके साथ आपका संबंध ठीक है उस आदमी के साथ, महिला या पुरुष, तो वो 99% बोलेगा हम खुश नहीं हैं। वो बच्चे में जो चेंज हुआ है स्कूल जाने से हम उससे खुश नहीं। वही आदमी अगर आप उससे ये पूछो कि तुम स्कूल भेजना चाहते हो कि नहीं, बोलेगा हाँ भेजना चाहते। वही आदमी अगर आप ये पूछो कि जो चेंज हुआ आप तुम्हारे बच्चे में उससे खुश हो, बोलेगा ना। आप इससे क्या निष्कर्ष निकालते, ये इंपॉर्टेंट बात है। भाई खुश नहीं है फिर भी स्कूल भेज रहा है, क्यों? व्हाट इज दैट प्रेशर? दैट इज द प्रेशर ऑफ मॉडर्निटी, दैट इज द प्रेशर ऑफ मेनस्ट्रीम। सो आज हम लोग फंसे हुए, हम सब यही, ये उसकी फसावट भी हम देख नहीं पाते। ये तो मैंने आपको बताया तो ध्यान जाता है। ज्यादातर इंटरव्यू जो रिसर्च करते हैं वो किए पूछते हैं क्योंकि उनके मन में बायस है पहले से, उसको पता नहीं है उस बायस का, वो तो ये मान के बैठा है कि स्कूल अच्छी चीज है और सब बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और स्कूल का मतलब वही, उसमें भी पूर्ण प्रमति नहीं है उस स्कूल के मॉडल में, वो स्टैंडर्ड जो स्कूल जिसको आप बोलते हैं वही स्कूल है, यहां ABC सिखाया जाता है, वो उसको सही मान के बैठा हुआ है। तो उसका प्रश्न क्या होता है, क्या आप अपने बच्चे को स्कूल भेजना चाहते हैं, उसको आंसर मिलता है यस, वो बोलता है, वो प्रोब रिपोर्ट बन जाता है, वो प्रोब रिपोर्ट है। मेरी बात समझ रहे हैं, मैं छोटे में बोल रहा हूं कि जो रिसर्च हो रही है इस देश में वो बायस्ड रिसर्च हो रही है, रियल रिसर्च हो ही नहीं रही, क्योंकि जो क्वेश्चन कर रहा है, जो क्वेश्चनर बना रहा है, जो रिसर्च कर रहा है, उसके अपने पूर्वाग्रह है, उसके अपने अजम्पशंस हैं जिसके प्रति वो सचेत भी नहीं है, अवेयर भी नहीं है, क्योंकि हमने अवेयरनेस को खाली, अभी तो अवेयरनेस नाम बहुत पॉपुलर हो गया है, सब लोग माइंडफुलनेस, अवेयरनेस, ये
बहुत सारे फैंसी स्कूलों में अभी बुद्धिज्म बहुत पॉपुलर हो रहा है, तो वहाँ थिकनाथान के भी बातें होती हैं, उसमें ये विपश्यना की भी बातें होती हैं कभी कभी, तो सब लोग अवेयरनेस की बात करने लगे। वह अवेयरनेस है क्या, ये गायब है, ये गायब है, एकदम गायब है, मैं आपको बता रहा हूँ। ध्यान क्या है ये नहीं मालूम लोगों को, आंख बंद करके सीधा बैठने को ध्यान बोलते। तो जो रिसर्च करने जाता है उसको नहीं मालूम कि हम हमारे अपने क्या अजम्पशन है। रिसर्च तो न्यूट्रल होनी चाहिए, बायस नहीं होना चाहिए रिसर्च में, लेकिन 99% रिसर्च जो इस देश में हो रही है उसमें बायस है। मैं आपको एक और उदाहरण देता हूँ, फिर आएंगे उस बात पे कि हमने क्या चेंज किया। हमारे स्कूल में एक बार हम आपको जो पैसा देते थे, क्योंकि हम लोग तो गाँव में स्कूल चलाते थे, तो हमारे फीस वीस तो बहुत ज़्यादा नहीं थी ना, एक दो रुपया थी, तो हमको पैसे लेने पड़ते थे। तो जो लोग पैसा देते थे वो लोग हमको बोले कि आपके स्कूल का ड्रॉप आउट क्या है आप बताइए, हमने देखा नहीं थे। तो हम लोगों ने 6 साल का डेटा निकाल के देखा कि हमारे 35 स्कूल्स में से, 35 स्कूल्स का मतलब हुआ अबाउट 2,000-2,500 चिल्ड्रन, तो उसमें 6 साल में 18 बच्चे ड्रॉप आउट हुए। जब तो ये हमने, हम लोगों ने एक बैठक की कि 18 बच्चे जो ड्रॉप आउट हुए इसमें कॉमन कोई फैक्टर है क्या, समथिंग कॉमन बिटवीन दीज 18 चिल्ड्रन। तो हमने क्या, वही दिमाग हमारा पहले से बना हुआ, तो हमने देख सब लड़कियां होंगी हमने ऐसा माना, तो देखा नहीं सब लड़कियां नहीं थी, लड़कियां ज्यादा थी लेकिन लड़के लोग भी थे। फिर हमने बोला कास्ट, क्योंकि दिमाग में घुसा हुआ है ना जेंडर और कास्ट घुसा दिया, तो कास्ट वाइज देखा, तो उसमें भी देखा बड़ी ऊंची जाति के लोगों ने भी छोड़ा, वो दूसरी जाति के लोगों ने भी छोड़ा, लेकिन दोनों जाति के लोग ऐसा कॉमन नहीं मिला। ऐसे ही देखते बात करते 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 एक टीचर ने, हमारे टीचर ने बोला कि सर ऐसा लगता है ये सबके सब न्यूक्लियर फैमिली से। बोले अगर ऐसा है तो गजब की बात है। न्यूक्लियर फैमिली मतलब फादर मदर चिल्ड्रन, मदर फादर माँ बाप और बच्चे, ये न्यूक्लियर फैमिली। जॉइंट फैमिली मतलब जिसमें 4-5 भाई एक साथ और दादा दादी, बड़ा फैमिली कुटुंब। गांव में, गांव का जो लाइवलीहुड का पैटर्न है हमारे यहां, कम से कम अभी तक था, बिगड़ रहा है, वो खेती और पशुपालन। खेती जहाँ होगा, पशुपालन जहाँ होगा, वहाँ पे जॉइंट फैमिली इज अ मस्ट, इज अ नेसेसिटी, क्योंकि काम का बंटवारा चाहिए। कोई गाय को देखेगा, कोई गाय को चराने के लिए ले जाएगा, कोई उसको चारा देगा, कोई उसको पानी देगा, उसकी सफाई रखेगा, गोबर साफ करेगा, दूध निकालेगा। खेती भी एक काम नहीं है, निराई है, गुड़ाई है, कटाई है, बहुत सारे काम होते हैं। फिर जंगल भी जाना है चारा लेने के लिए, बाजार भी जाना है, तो ये इतने सारे काम होते हैं। एक हस्बैंड वाइफ इसको नहीं कर सकते, पति पत्नी नहीं कर सकते, बहुत सारे लोग चाहिए। तो जॉइंट फैमिली इज कंड्यूसिव टू विलेज लाइफ, मतलब जो गांव की पारंपरिक जीवन शैली है उसमें जॉइंट फैमिली इकोनॉमिकली भी इट इज अ मस्ट, और शहर की जो जीवन शैली है उसमें जॉइंट फैमिली इज अ बर्डन। व्हाई? बिकॉज एक भाई बैंगलोर काम करता है, दूसरा भाई मैसूर काम करता है, तीसरा भाई दिल्ली काम करता है, नौकरी कर रहे सब लोग, और वो लाइफस्टाइल ऐसी है जिसमें मटीरियलिज्म इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, वस्तु। तो कंपटीशन हो जाता है भाइयों के बीच में, उनकी वाइफ्स के बीच में, बच्चों के बीच में, उसको ये चीज मुझे भी चाहिए, उसको ये चीज हमको भी चाहिए, वगैरह वगैरह। गांव में जो समाज है उसमें कंजम्पशन को वो नहीं, इनकरेज नहीं करा जाता, दिखावे को इनकरेज नहीं किया जाता। दिखाना अच्छी बात नहीं, तो आपके पास पैसा है तो रखिए अपने पास, दिखाइए मत उसको।
तो हमारी जो महिला बोली ना हमको कि आपके बच्चे को बर्बाद हो रहे, उसने एक बात और बोला, वो मेरे तो जीवन का मंत्र है। उसने बोला कि भाई साहब आप दिखना मत सिखाओ, स्कूल में होना सिखाओ। आपके आप लोग स्कूल में दिखना दिखाना सिखाते हो, मास्क जिसकी बात अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला। उसने बोला आप ये इससे बड़ा एजुकेशन का लेसन इतने छोटे में कहीं नहीं मिलेगा, बड़े बड़े एजुकेशनिस्ट भी नहीं दे सकते आपको। उसने बोला आप दिखना दिखाना मत सिखाओ, होना सिखाओ, टीच देम टू बी नॉट हाउ टू लुक। तो हम सब बच्चों को सिखाते अच्छा दिखो, हाँ अच्छा होने का पता नहीं। अच्छा होना एक बात, अच्छा दिखना दूसरी बात, साफ होना एक बात, साफ दिखना अलग बात, स्वस्थ होना एक बात, स्वस्थ दिखना अलग बात। खूब आप चेहरे पे रंग रोगन लगा लीजिए, एक इंजेक्शन ले लीजिए, स्वस्थ दिखेंगे। ये सब फिल्म के स्टार यही करते हैं ना, सब स्वस्थ दिखते हैं, पर स्वस्थ है क्या पता नहीं। तो होना और दिखना, तो ये औरत ने हमको कहा, वो तो मेरे लाइफ आज तक मैं समझता हूं अगर वो एक चीज हम लोग पकड़ लें तो हमारा सब सब प्रॉब्लम सॉल्व है, होने पे फोकस हो जाए। तो वो जब ये सब हुआ तो हमको कई दिन तक तो ये बातें समझ में नहीं आई ना, पूरा उलट गया अंदर से। हमको जो हम कर रहे हैं उसी पे क्वेश्चन लगने लगे, और उन्हीं के कहने पे शुरू किया था स्कूल। हमने जाके नहीं बोला कि हम आपको पढ़ाएंगे, उन्होंने कहा था कि भाई हम बच्चों को पढ़। तो उसके बाद वो सब धर्मपाल जी से मिलना, गांधी जी को कुछ पढ़ना, स्कूल, और हमने कल थोड़ा सा चर्चा की थी कि स्कूल और घर के बीच का दूरी बढ़ गई है, ऐसा गांधी जी लिखते हैं। तो वो बात समझ में आई कि घर में वो लोग जौनपुरी बोलते हैं हमारे गांव के लोग, स्कूल में आके हिंदी बोलते हैं, घर में दूसरी तरह का कपड़ा पहनते हैं, स्कूल में दूसरी तरह का कपड़ा, घर में ऐसे बैठते हैं, स्कूल में आके बेंच पे बैठते हैं। ये सब इससे समझ में आया, इसका रिलेशनशिप इस बात का विथ इन्फीरियोरिटी, कि आपको ये लगने लगता है बच्चे को कि हमारा घर ठीक नहीं है, हमको कुछ और बनना पड़ेगा, हमको और कुछ जैसा होना पड़ेगा टू डेवलप, विकसित होने के लिए। ये वो जो हैरी ट्रूमैन, यही उससे कनेक्ट करिए इस बात को, कल डेवलपमेंट वाला बात जो आप बोले, ये डेवलपमेंट खाली इकोनॉमिक नहीं है, इट इज ऑल्सो इन कपड़े में है, लाइफस्टाइल में है, ये सब चीज में है, मकान की आर्किटेक्चर में है। तो वो लोगों को ये लगने लगा कि ये हमको ऐसा होना है, ये सब बातें हमको धीरे धीरे समझ में आई। तो हम लोगों ने फिर उसके बाद स्कूल का किताबों का भी कंटेंट एनालिसिस किया, वो भी मैंने थोड़ा कल चर्चा किया था, जिसमें वो बात निकल के आई कि सरोजनी नायडू वाली बात या वो पर्यावरण। तो उस ये सब जब समझ में आया तो हम लोगों ने स्कूल से किताब को हटा दिया, बहुत कम, मिनिमम कर दिया। जैसे मैथ्स की कोई किताब रखी होगी, कुछ साइंस की किताब रखी होगी, पर अधिकतर किताब एम्फेसिस किताब पे जो हमारा पूरा निर्भरता थी उसको खत्म कर दिया। और हम लोगों ने कैसे पढ़ाना शुरू, एक और बात समझ में आई कि एक तरफ है सब्जेक्ट विषय, विषय है हिंदी, विषय है संस्कृत, विषय है गणित, विषय है भूगोल, विषय है इतिहास, और दूसरी तरफ है हमारा जीवन किससे चलता है, विषय से नहीं चलता। हमारे जीवन में वस्तु होती है, वास्तविकता होती है, रियलिटी। ओके, रियलिटी में ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, ये एक ऑब्जेक्ट है, और रियलिटी में हमारा समाज भी हो सकता है, संबंध भी हो सकते हैं। तो एक तरफ वास्तविकता या रियलिटी, दूसरी तरफ विषय, विषय अलग है, वास्तविकता अलग है। जीवन वास्तविकता से चलता है, आजकल का मॉडर्निटी का जीवन आइडिया से भी चलता है, कल बात हुई है इसका भी, फ्रीडम।
फ्रीडम इज एन आइडिया, वास्तविकता नहीं है उसका। आपका भी फ्रीडम हो, मेरा भी फ्रीडम हो, हम सबका फ्रीडम हो, पॉसिबल नहीं है। या तो आपका फ्रीडम होगा तो मेरा नहीं होगा, मेरा होगा तो आपका नहीं होगा। हमको तो सोना है और आप बोलेंगे नहीं मुझे तो अभी जोर जोर से गाना गाना है, तो या तो आप गाना गाइए या मैं सो लूंगा, या मैं सोऊंगा तो आप गाना मत गाइए। तो दोनों का फ्रीडम नहीं चल, ये आज का फ्रीडम ऐसा ही है। स्वतंत्रता अलग चीज है, स्वतंत्रता अलग है, क्योंकि देखिए उसमें स्वतंत्र और ता, उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इस फ्रीडम में रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, उसमें राइट है, मेरा अधिकार है, मैं जैसे चाहूं वैसे जीऊं। स्वतंत्रता में क्या है, स्व को समझना मैं क्या हूं, तंत्र को समझना, सिस्टम को समझना, व्यवस्था को समझना, मेरी व्यवस्था, मेरे शरीर की व्यवस्था, मेरे बुद्धि मन की व्यवस्था और ये पूरे संसार की व्यवस्था, मिट्टी की, पानी की, हवा की, पौधे की, पेड़ की, जानवर की, पशु की, वस्तुओं की, ये इसका एक व्यवस्था है। हम चाहें कि ये पौधा अभी बीज लगाए और अभी पेड़ हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। उसकी व्यवस्था है, वो पहले अंकुरित होगा, फिर उसका पौधा बनेगा, फिर पौधे के बाद वो पेड़ बनेगा। ये व्यवस्था है, ये नेचुरल ऑर्डर है। तो नेचुरल ऑर्डर जो है उसको समझ करके उसके अनुसार जब हम जीते हैं तो हम स्वतंत्र होते हैं। इट्स एन आउटकम, स्वतंत्रता उसका प्रतिफलन है एक प्रकार से जीने का। इट्स एन आउटकम, यू कांट डिमांड इट, आप उसका मांग नहीं सकते कि हमको स्वतंत्रता चाहिए। स्वतंत्रता आपको लेनी पड़ेगी अपने से, उसमें अपने इंद्रियों को भी संयमित रखना पड़ेगा, नहीं तो वो नेचुरल ऑर्डर के रास्ते में बाधा बनेगी। आप बोलेंगे मैं सिगरेट भी पीऊंगा और स्वस्थ भी रहूंगा, पॉसिबल नहीं है। या सिगरेट पीजिए या स्वस्थ रहिए। तो स्वस्थ अगर रहना है तो सिगरेट छोड़ना आपकी जिम्मेदारी है। आपका फ्रीडम क्या है, मैं चाहूं तो सिगरेट पीऊं, मैं मेरी मर्जी मैं पीऊं, बिल्कुल करिए आप, बिल्कुल फ्रीडम है, लेकिन स्वस्थ नहीं रहोगे। तो स्वतंत्रता इज रिस्पॉन्सिबिलिटी बेस्ड और फ्रीडम इज राइट बेस्ड। इस बात को हमको ध्यान अगर देंगे तो बहुत सारे इसमें से बहुत चीजें खुलेंगी। मैं इसलिए आपको ये सब बातें बता रहा हूं, ये फिलॉसफी नहीं है सिर्फ, ये आपके शिक्षा में इसका समावेश हो सकता है। वो मौका तलाशना आपका काम है। ये अभी बच्चों से बात हो रही है, बात तो हम कुछ और कर रहे हैं और उसमें ये जुड़ रहा है, तो आपने उस बात को छेड़ दिया। आपको क्रिएटिव होना पड़ेगा, इतना ही है। वो वहां आपकी क्रिएटिविटी आती है कि अभी मैं तो मैथ्स पढ़ा रहा हूं, अब इसमें स्वतंत्रता कैसे, ऐसे पहले से सोच के जाओगे तो शायद नहीं होगा। लेकिन उधर अगर अवेयर हो, इस बारे में आपने चिंतन किया है, तो आपको मैथ्स, मैं बोलता हूं जिसको एक तरह से बहुत लोग नीरस विषय मानते हैं, मैथ्स पढ़ाते पढ़ाते आप स्वतंत्रता की बात भी कर सकते हैं। आप ये बोल सकते हैं कि देखो चार और चार आठ ही होगा, इसकी एक व्यवस्था है, ये आठ नौ नहीं हो सकता। दिस इज नॉट द नेचुरल ऑर्डर, द नेचुरल ऑर्डर इज 4+4 इज ओनली 8। और फिर आप कुछ उससे छेड़ सकते हो बात को, यहां आपकी क्रिएटिविटी आती है। और संस्कृत पढ़ाते वक्त तो बहुत ही कुछ मिलेगा आपको, क्योंकि संस्कृत तो ऐसी भाषा है जो रूट से जुड़ी हुई है। मैं नहीं जानता संस्कृत, लेकिन स्वतंत्रता जब मैंने पहली बार स्वतंत्र और ता, ये तीन शब्दों तीन चीज का अर्थ समझ में आया, तो मैं बोला ये कितनी सुंदर भाषा है संस्कृत, कि इसको आप तोड़ते चले जाइए और हर एक का एक, इट्स लाइक अ जिग्सॉ पजल। तो विषय समझ में आया कि विषय अलग चीज है और वस्तु या वास्तविकता अलग चीज है। वास्तविकता दो प्रकार की होती है, यह भी समझ में आया। एक वास्तविकता जिसको हम देख सकते हैं, सेंसोरियल है, इंद्रिय सापेक्ष है, और एक वास्तविकता है जो इंद्रिय निरपेक्ष है, इंद्रियों से परे है, परंतु वो वास्तविकता है। सम्मान, पांव छूना सम्मान का प्रदर्शन है, सम्मान नहीं है।
सम्मान जो है वो सेंसोरियल नहीं है ना, वो इंद्रिय सापेक्ष नहीं है, तो वो भी लेकिन वो वास्तविकता है। तो वास्तविकता दो प्रकार की, एक जो दिखाई देती है जो इंद्रिय सापेक्ष है, और एक जो इंद्रिय निरपेक्ष है। तो हम लोगों ने ये तय किया और उसकी हिंट हमको गांधी जी से मिली, नई तालीम से। नई तालीम में जो हमको समझ में आया वो कुछ काम करवाते थे, जैसे सूत काटना, जैसे लकड़ी का काम, मैं इस तरह का अलग अलग काम करवाते थे, और उस काम को करवाते करवाते शिक्षा देते थे। तो हमको ये उसमें फंडा जो समझ में आया, उसका सिद्धांत जो समझ में आया, वो ये समझ में आया कि उसका सेंटर स्टेज है वास्तविकता। सूत काटना, बढ़ईगिरी करना, खेती करना, और उसके साथ उस काम को करते करते आप उसमें विषय को जोड़ते चले जाते हैं। जहाँ मैथ्स आया मैथ्स जुड़ गया, जहाँ भाषा आई भाषा जुड़ गया, जहाँ साइंस आया साइंस जुड़ गया, जहाँ भूगोल आया भूगोल जुड़ गया। तो विषय इज इन अ वे सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट में फर्क है। सब्जेक्ट इज अ लाइक एन इंस्ट्रूमेंट, सब्जेक्ट एक यंत्र की तरह है, एक औजार की तरह है, एक माध्यम की तरह है। उस वो माध्यम है किसी और ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज के लिए। आपको कुछ करना है, उस करने के लिए आपको इस विषय की आवश्यकता है। आपको मकान खड़ा करना है, वे मकान बनाने के लिए आपको उसमें सिविल इंजीनियरिंग की आवश्यकता है, आपको स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग की आवश्यकता है। जो विषय है, अब असल में क्या चाहिए? मकान चाहिए। तो ये विषय जो है वो प्रमुख नहीं है, प्रमुख है वस्तु और वास्तविकता। तो हमने अपनी किताब को हटाया और सेंटर स्टेज में क्या रख दिया? वस्तु को रख दिया, वास्तविकता को रख दिया। कैसे? हमने बोला हम गांव के सारे जितने पेड़ पौधे हैं उनको स्टडी करेंगे, यहां की वनस्पति को स्टडी करेंगे। वो वस्तु है, वो वास्तविकता है। उसको स्टडी करते करते हम उसमें हिस्ट्री भी आ गया, उसमें ज्योग्राफी भी आ गया, उसमें समाज भी आ गया, उसमें भाषा भी आ गई, उसमें कहानी भी आ गई, उसमें कहावतें भी आ गए, उसमें मुहावरे भी आ गए, उसमें हमने ट्रिग्नोमेट्री भी ले आए, उसमें हम ज्योमेट्री भी ले आए। वो टीचर की क्रिएटिविटी पे है, आप कितना उसमें फैला सकते हैं, किस क्लास के साथ आप कर रहे हैं, किस उम्र के साथ कर रहे हैं। जिस उम्र के साथ आप वो काम करें उस उम्र के हिसाब से आपको परिवर्तन करना पड़े। उसी तरह हमने त्योहारों को सेंटर स्टेज पे ले आए। बहुत सारे त्योहार होते हैं, तो उस त्योहार में क्या खाना बनता है, उसमें कौन से रीति रिवाज होते हैं, उसमें क्या क्या चीजें होती हैं, किस किस का रोल होती है, किस किस की भूमिका होती है, पहले कैसे होता था, आज कैसे होता है, ये फर्क क्यों आया, उसमें हिस्ट्री आ जाती है। पहले अलग तरह से होता था, आज अलग तरह से होता है, तो ये हिस्ट्री है ना। और उसमें गांव का कितना सहयोग होता है, पहले ज्यादा सहयोग होता था, अब कम सहयोग होता है, तो ये परिवर्तन क्यों हुआ, इस पर डिस्कशन होता है। तो उसमें एक सामाजिक चेतना भी जगती है, और फिर उसके साथ बहुत सारी कहानियां हैं समाज में, बहुत सारी कहावतें हैं, बहुत सारी कथाएं हैं, बहुत सारी किद्वंतियां हैं, वो सब इकट्ठा करते हैं, और वो सब लोकल भाषा में, वो हिंदी में नहीं है। तो वो जब लोकल भाषा में जब लेके आते, उसमें से ये सब जो पेड़ के बीच में कौवा घोंसला बनाता है तो बारिश होती है, नहीं तो नहीं, ये सब उसी से पता चला हम लोग को। पंचमी के दिन लता लगाने से वो अच्छी तरह होती है, कृष्ण पक्ष में फसल काटते हैं तो उसमें कीड़ा नहीं लगता, ये सब इसी प्रोजेक्ट के दौरान हमको पता चला। खाने के बारे में पता चला, रात को ये मत खाना चाहिए, सुबह में ये खाना चाहिए, ठंड के समय में ये खाना चाहिए, गर्मी में ये नहीं खाना चाहिए, वगैरह वगैरह बहुत कुछ। बीच में यही था, जैसे हमने पेड़ पौधे का प्रोजेक्ट बनाया। ये कैसे हुआ? पहले बच्चों से एक दिन हक्कू भाई शाह, हमारे तो सब कहानियां हैं मेरे पास ये सब, और ये रियल कहानियां। हक्कू भाई शाह एक पेंटर है गुजराती,
वो हमारे यहाँ आए तो क्लास में बैठे थे, तो 30 बच्चे क्लास में थे, तो उन्होंने पूछा बच्चों से तुम लोग को यहाँ के पेड़ों का नाम पता है, तो हाँ, तो बच्चों ने, एक बच्चे ने 5 बचाए, पूरी क्लास ने 256 पेड़ों के नाम बताए। आप यहाँ पे करके देखिए, 10 से ज़्यादा नहीं जाएगा, 256, 30 बच्चे, वो दंग रह गए वक्कू भाई शाह की इन लोग बच्चों को इतना कुछ मालूम है। ऑफकोर्स उनको लोकल नाम पता था, और नाम ही नहीं पता था उनको, ये मतलब वो पहचान भी रखते थे कि ये पेड़ है, वो पेड़ है, वो पेड़, बहुत कुछ जानते थे। तो वहाँ से ये बात शुरू हुई। उसके बाद हम लोगों ने पेड़ पे प्रोजेक्ट बनाया। तो क्या बनाया कि हम बोले अच्छा कितने तरह के पेड़ होते हैं, ये तो ठीक है नाम आ गए, अब इसमें क्लासिफिकेशन करवाया, तो बहुत तरह के क्लासिफिकेशन हुए। कुछ पेड़ ऐसे हैं जिससे दवाई बनती है, कुछ पेड़ ऐसे हैं जिससे चारा निकलता है जानवर लोग के खाने के लिए, कुछ पेड़ ऐसे जिसकी लकड़ी दरवाजे में इस्तेमाल होती है, कुछ पेड़ ऐसे जिसकी लकड़ी छत पे इस्तेमाल होती है, जो दरवाजे पे होती है वो छत पे नहीं होती है, अलग अलग उसका प्रयोग है। ये सब बच्चों को काफी कुछ मालूम था, काफी कुछ मालूम। कुछ पेड़ ऐसे हैं जिसपे चिड़िया बैठती है घोंसला बनाती है, कुछ पेड़ ऐसे हैं जिसपे घोंसला नहीं बनाती, कुछ पेड़ ऐसे हैं जिसको पानी को वो रिटेन करते हैं मतलब मॉइस्चर, कुछ पेड़ ऐसे हैं जो कि जमीन के लिए बहुत अच्छे नहीं मानते। तो इस तरह के बहुत, उनसे पूछ करके बहुत सारे क्लासिफिकेशन निकले। फिर हम लोगों ने अलग अलग ग्रुप में बांट दिया बच्चों को कि अच्छा इन पेड़ों के बारे में तुम अपने गाँव से पूछ के आओ, अपने बड़े बुजुर्गों से, कि वो क्या क्या और बताएंगे। वो ऐसे अलग अलग बना दिया। तो वो फिर पूछ के आए तो बोले हमारे पिताजी ये बोलते हैं, या हमारे नाना जी ये बोलते हैं, दादाजी ये बोलते हैं कि ऐसा है वैसा है ये है, बहुत चीज़ें लेके आए। ये भी लेके आए कि अरे ये पेड़ तो आजकल होता ही नहीं है, पहले तो ये पेड़ होता था, अब ख़त्म हो गए सब पेड़। हाँ, और फिर उसकी कहानी कि क्यों ख़त्म हुए, तो यहाँ पे जब पेड़ कटना शुरू क्यों हुआ, हम लोग को ये समझ में आया जब अंग्रेज आए, पहले पेड़ जो थे सब गांव का अपना एक जंगल होता था ये, और वो एक देवता को डेडिकेटेड था, मतलब है गांव का लेकिन वो फला देवता का है, वो जंगल उस देवता का है, ठीक है। तो उसमें अगर कभी कुछ गड़बड़ हो गई या आग लग गया तो सब गांव के लोग जाकर के आग को बुझाते हैं, देवता का है ना, और उससे काम चलता है, इनका जीवन जुड़ा हुआ है, तो उसको नष्ट नहीं करते, उसकी सेवा करते। जब ये इसका ये गवर्नमेंट का हो गया कि अब तो ये सरकारी है, आप घुसोगे तो आप चोर हो, तब से ये लोग चोर बन गए। मतलब वही आदमी जो अभी तक सेवा करता था उसको बोला गया कि तुम घुसोगे तो तुम चोर हो, तुम नहीं घुस सकते, तो अब वो घुसने लगा और चोरी करने लगा और चोर बन गया। और अगर आग लगती है तो वो नहीं जाता है। ये सब बातें हमको वो प्रोजेक्ट के दौरान लोगों से पता चली। तो हमारे एक्चुअल टीचर कौन था, पूरा समाज। हाँ, और उसमें हम आपको बताएं इतना, इतनी बढ़िया बढ़िया जानकारियां हमको मिली, ये सब जो ये एक एक से, और हमको ऐसे शब्द मिले लोकल जो जिसका हिंदी में ट्रांसलेशन नहीं है। जैसे हम आपको उदाहरण दें, उनका एक शब्द है परालना, दिस इज अ जौनपुरी शब्द परालना। सो व्हेन आई फाउंड आउट व्हाट डज इट मीन, इसका अर्थ क्या है, तो वो लोग बोले बच्चे को जैसे बड़ा करते हैं तो हम बोलते हैं बच्चे को पालना, ऐसे हम पौधे को जब बड़ा करते हैं तो हम उसको परालते हैं, ठीक है। अब ये हिंदी में ये शब्द नहीं है, ये अंग्रेजी में इसका कोई शब्द नहीं है। तो हम लोगों ने बच्चों को बोला देखो तुम्हारी भाषा, अब ये हम लोगों ने काम किया, हम बोले तुम्हारी भाषा कितनी समृद्ध भाषा है, हिंदी में भी शब्द नहीं है, अंग्रेजी में भी नहीं है, अब बताओ। तो उनका थोड़ा सा छाती चौड़ी हुई ना, दिस वॉज ग्रेट। मतलब वो हम लोगों के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि ये थी जब उनको, या हम लोग ये बोले कि देखो इतना सब तुम लेके आए हो गांव से, तो ये जानकारी तो कहीं है नहीं, किसी भी किताब में नहीं है, किसने बताया, बोले साहब हमारी दादी ने बताया। तुम्हारी दादी पढ़ी लिखी है ना, अरे पर वो शिक्षित है, ये काम हम लोगों ने किया।
कि हम बोले हाँ पढ़ी लिखी नहीं है पर शिक्षित है, आज तक तो उसको बेवकूफ मान रहा था वो, तो फर्स्ट टाइम ही फेल्ट गुड यू नो अबाउट हिमसेल्फ. दिस इज वॉट वी नीड टू ध्यान आकर्षण, दिस इज वॉट आई कॉल ध्यान आकर्षण, कि है तो सही लेकिन ही इज नॉट अवेयर. तो आप ये काम कर दीजिए कि उधर पॉइंट कर दीजिए उसको कि ये देखो शिक्षित पढ़ी लिखी नहीं है लेकिन शिक्षित है. तो वो शिक्षा अलग चीज है, उसके लिए पढ़ना लिखने की कोई जरूरत नहीं है. पढ़ो लिखो बहुत अच्छी बात है लेकिन पढ़ाई लिखाई इज अ स्किल, सुनना इज नॉट इज ऑल्सो, उसको हमने स्किल बना दिया, वो तो कला है. हमारे पूरे स्कूल में 90% स्कूलों में लिखना और पढ़ने पे जोर है, सुनने पे कोई जोर ही नहीं. फिर अगर 3 नंबर पे कुछ है तो बोलने पे जोर है, डिबेट होता है ना, बहुत तरह की चीजें होती हैं बोलने पे. और डिबेट में क्या होता है, पहले विषय हो जाता है और फिर वो विषय को बोलते तुम फॉर में बोलोगे और हमको बोला जाता है हम अगेंस्ट में. और मेरे मन में हो रहा नहीं यार, मैं तो फॉर में बोलना चाहता हूं लेकिन टीचर बोलता है अगेंस्ट में बोलो, तो हम सबको वकील बना रहे हैं. झूठा, आपके अंदर से आवाज आती है कि ये बात ऐसे होनी चाहिए लेकिन आपको उल्टा बोलना है. ये सब चीजें जुड़ी हुई है. तो ये जो ये उनको जब ये बताया कि देखो तुम्हारी भाषा कितनी समृद्ध है और शिक्षा और पढ़ाई लिखाई दो अलग अलग चीजें हैं, तो उनके कॉन्फिडेंस में फर्क है. हाँ आप बोलिए. ऐसा बने मतलब इतने दिनों में ये योजना बनने के लिए आपको स्वीकार किया ये सिर्फ आप एक अकेले सोचते हैं तो ये नहीं बनता है. तो ये टीचर्स को भी पता चलना है, टीचर्स को भी इसमें लेना है, ये सब कैसे किया. देखिए ये इसमें मुश्किल जो है, पहले वो मुश्किल बता देता हूँ. इस तरह के काम में मुश्किल क्या है, टीचर सब क्या क्या चीजें होती है शिक्षा, हम लोग क्या चीज यूज करते हैं शिक्षा में, किताब को यूज करते, टेक्स्ट बुक या और कोई किताब, सिलेबस ठीक, और कुछ फर्नीचर वगैरह, और फिर टीचर. आज के दिन जो हो रहा है टीचर सबसे कम इंपॉर्टेंट चीज है. उसका अहंकार होता है टीचर का, मैं बहुत बड़ी चीज हूं वो अलग बात है, पर ये जो पूरा सिस्टम है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट किताब है, सिलेबस है. टीचर खाली उसको एक इंस्ट्रूमेंट है उसको इंपार्ट करने का, क्योंकि पहले से बना हुआ है, ये किताब है ये सिलेबस है, इसको आपको 1 महीने में कंप्लीट करना है. कंप्लीट करना कंप्यूटर आजकल वो ऐसे भी होता है, आजकल ये बहुत सारे चीजें आ गए ना बोर्ड वो क्या सॉफ्टवेयर आ गए उससे भी होता है. तो टीचर हैज बिकम ए सॉफ्टवेयर नो. ये जो हम लोग काम कर रहे हैं इसमें वो सब इंपॉर्टेंट नहीं है, टीचर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट. यहां पे टीचर को भी मुश्किल है, वो नहीं लेना चाहता ये इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि टीचर को तो चाहिए कि भाई मैं दे दो हम कर देंगे उतना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी. जो बहुत बढ़िया टीचर है यानी जिसको मजा आता है पढ़ाने में उसको तो बहुत मजा आ जाता है, लेकिन जो खाली एक काम कर रहा है उसको दिक्कत होती है. ये एक प्रॉब्लम है यहां तो, क्योंकि देखिए स्टैंडर्डाइजेशन जो स्कूल में हुआ है, यूनिफॉर्मिटी जो स्कूल में हुई है, उसका एक बड़ा कारण है कि पीपल हैव बिकम नॉट रिस्पॉन्सिबल, मतलब दे आर नॉट रिस्पॉन्सिबल. तो आपने उसको यांत्रिक बना दिया कि भाई जैसे किताब है वैसे ही टीचर है, ये किताब भी मटीरियल ऑब्जेक्ट है टीचर भी मटीरियल ऑब्जेक्ट, ह्यूमन बीइंग नहीं है. स्टैंडर्डाइज कर दिया आपको ये करना है बस, एक इंस्ट्रूमेंट भी कर सकता है वो काम,
ये एकदम उसके अलग चीज है जो हम लोग कर रहे हैं. इसमें टीचर की क्रिएटिविटी, टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी एट द सेंटर स्टेज. बट यस, व्हाट वी डिड वाज कि हमने, हम आपको वो भी किताब भेज सकता हूं मैं, वो इस पे डॉक्यूमेंट किया है इसको हम लोगों ने, उसमें हम लोगों ने प्रोसेस बताया है. आई एम अ ग्रेट बिलीवर इन प्रोसेस, प्रक्रिया में मेरा बहुत विश्वास है. कल मैं कॉम्प्लेक्स सिस्टम की बात कर रहा था, याद है आपको, कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम. जो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है उसमें जो आप टारगेट इज इंपॉर्टेंट, टारगेट. इन कॉम्प्लेक्स सिस्टम में टारगेट नहीं है, प्रोसेस इज इंपॉर्टेंट. तो पूर्ण ब्रह्मति जैसे स्कूल को इस पे ध्यान देना होगा कि व्हाट आर द प्रोसेसेस दैट वी सेट इन मोशन. आई नो दैट आप एक सिस्टम में काम कर रहे हैं तो आपको साल के अंत में एग्जाम लेना है, आपको ये करना है, वो सब तो है, वो सब आपके बंधन है, उसको आप एक तरह के नेसेसरी इवल मान के चलिए, क्या कर. लेकिन हम क्या क्या प्रोसेसेस सेट कर सकते हैं स्कूल के अंदर जिससे कि उस तरह का वातावरण बने, उस तरह का कल्चर बने, उस तरह का एटमॉस्फेयर बने जिसमें वो टीचर एम्पावर हो जाए, जिसमें वो पोटेंशियल है, और जिसमें नहीं है उसमें वो पैदा हो जाए धीरे धीरे. इसके लिए हमको एक वातावरण, एक कल्चर का निर्माण करना होगा, और उसके लिए कुछ प्रोसेसेस शुरू करने होंगे. एंड वन ऑफ द प्रोसेसेस आई कैन सजेस्ट इज दैट यू सेट इन अ स्मॉल एम्फेसिस, आप देना शुरू करिए रिसर्च के ऊपर, रिसर्च ऑन हाउ पीपल लर्न. सी, हम, और उसमें बच्चे की बात नहीं हो रही है, हमारी भी बात हो रही है. हम लोग जब कोई चीज को समझते हैं तो कैसे समझते हैं, क्या उसके अलग अलग तरीके होते हैं, क्या होता है उसमें. और हमारे बच्चे जो स्कूल में आ रहे हैं उनका अगर परफॉर्मेंस हम देखें, खाली एकेडमिक परफॉर्मेंस नहीं, उनका रहन सहन, उनकी मूल्य, वो सच्चा मतलब ईमानदार आदमी है, बहादुर है, वगैरह वगैरह, वो जो भी हमको पैरामीटर तय करने पर, जिस जो बच्चा उसमें बच्चा है तो उसका फैमिली बैकग्राउंड को चेक कीजिए. ये मेरे के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि वो फैमिली उसकी जॉइंट है, न्यूक्लियर है, सिंगल पेरेंट फैमिली है, भाषा कौन सी बोली जाती है घर पे, किस भाषा में घर में बात होती है, क्या वो कन्नड़ में बात होती है या अंग्रेजी में बात होती है, उसके ग्रैंड पेरेंट साथ में रहते हैं कि नहीं रहते हैं. ये सब चीजें इंपॉर्टेंट आपको दिखाई, एकदम साफ साफ दिखाई देगा कि ये कोरिलेट आप कर पाएंगे फैमिली का जो बैकग्राउंड है और बच्चे का जो परफॉर्मेंस है, पक्का 100%. तो ये इस तरह का, अगर ये हम लोग ये रिसर्च करने में आप हमको लगा देंगे तो मैं सिर्फ वो रिसर्च नहीं कर रहा हूं, मैं कुछ सीख भी रहा हूं, और जो मैं सीख रहा हूं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि उसमें मेरी तैयारी हो जाएगी टू बिकम अ गुड टीचर. बिकॉज व्हाट इज हैपनिंग टू मी ड्यूरिंग दैट प्रोसेस, उस प्रोसेस में मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं सेंसिटाइज हो रहा हूं, मैं दूसरे डायमेंशंस को देख रहा हूं जो शिक्षा में होते हैं, जिसको हम देखते नहीं हैं. हम तो खाली एकेडमिक काम देख रहे हैं, खाली स्कूल क्लासरूम देख रहे हैं, लेकिन देयर आर सो मेनी फैक्टर्स विच आर हैपनिंग. तो हमको वो सबको, शिक्षा इज नॉट इन आइसोलेशन, ये अकेले थकेले नहीं है, ये सब चीज से जुड़ा हुआ है, और वो सब चीज पे हमको नजर रखना है. तो एक ये मतलब एक सुझाव है मेरा कि रिसर्च कैन बी वन वेरी स्ट्रॉन्ग वे, वेल डिजाइंड रिसर्च प्रोजेक्ट एक अच्छा एक तरीका हो सकता है टू सेंसिटाइज पीपल टूवर्ड्स द फाइनर डायमेंशंस ऑफ शिक्षा.
और टीचर और रिसर्चर, जो टीचर है क्लासरूम में और जो रिसर्चर है उनके बीच में एक संबंध होना चाहिए, ताकि टीचर को थ्रेटनिंग नहीं लगे कि मेरा, मेरे पर कोई मेरा इवैल्यूएशन करने आया, ऐसा कुछ नहीं है, मदद करने के लिए ऐसा संबंध होना चाहिए, म्यूचुअल रिस्पेक्ट वाला, वो किया जा सकता है, इट्स नॉट सो डिफिकल्ट. सो वी हैव टू बी एक्सपेरिमेंटल. मुझे लगता है हमको प्रयोगधर्मी बनना ही पड़ेगा, क्योंकि हमारे चारों तरफ से जो हमको संदेश मिल रहा है वो एक स्ट्रेट लाइन में जाने का संदेश मिल रहा है, पेरेंट्स से भी, सिस्टम से भी, सब कुछ से भी. आप उस सिस्टम से बंधे हुए हैं, इस सिस्टम में रहे, और हम सब बंधे हुए हैं, हम भी बंधे हुए हैं, स्कूल भी बंधा हुआ है. तो हम अब इस सब बंधन के बीच में हम क्या कर सकते हैं? तो हम प्रयोग जब करेंगे तो प्रयोग हमको वो स्पेस देगा कि हम थोड़ा सा वो सब चीज कर पाए जो नॉर्मली हम नहीं कर पाएंगे, ध्यान ही नहीं जाएगा उधर. सो वी मेड, उसका पूरा एक बनाया प्रोजेक्ट, मतलब वो मैं आपको भेज सकता हूं कि ये कैसे क्लासरूम में पहले बच्चों से बात करके आप कुछ डिसाइड करते हैं, बात करके कि अच्छा हम ये करेंगे, अब इसको कैसे करेंगे, तो ग्रुप्स में करेंगे, तो ग्रुप्स कैसे बनाएं, तो फिर ग्रुप्स बना करके उस पर भी डिस्कशन की ग्रुप्स कैसे, तो उसमें एक लिखने वाला होना चाहिए, एक क्वेश्चन करने वाला होना चाहिए, दो लोग ऑब्जर्वर होने चाहिए, ऐसे कुछ करके. तो उनको रिसर्च की भी टेक्निक्स का पता चलता है बच्चों को, उनको आदत भी होती है कि आप बोल रहे हैं हम लिख रहे हैं, तो डिक्टेशन भी हो रहा है ना, फिर प्रश्न पूछना की कला भी सीख रहे हैं, बहुत कुछ होता है. तो वो ग्रुप बना दिया, फिर आप लेके, फिर वो जानकारी जब लेके क्लासरूम में आए तो फिर उसको क्लासिफाई कैसे करना है, उसको अलग अलग करना है, ठीक से उसको कोलेट करना है, ये सब टीचर का उसमें रोल हो जाता है. उसके बाद वो एक बार हो गया, फिर प्रेजेंटेशन हो रहा है क्लास में, फिर दूसरे बच्चे उसको चैलेंज कर रहे हैं या कुछ पूछ रहे हैं, प्रश्न पूछ रहे हैं, उसको आंसर हो रहा है. तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है अगर ठीक से किया जाए, टीचर ठीक हो तो बहुत इंटरेस्ट, बहुत बढ़िया. हम लोगों ने हिस्ट्री पे भी प्रोजेक्ट किए, और हिस्ट्री को हमने एकदम बदल, जैसे आपको बताऊं वो कि हमारे प्रॉब्लम ये हो गया कि हिस्ट्री को कैसे पढ़ाएं. हिस्ट्री बच्चा बोलता है क्यों पढ़ें भाई हम, वो राजा था, रानी थी, कोई था, मर गया, मैं क्या करूं उसका, क्यों पढ़ूं. तो हम लोगों ने उनको यहां से शुरू किया, और बहुत छोटे बच्चों से, ध्यान से, कि ऑब्जर्वेशन से, कि ऑब्जर्व करो कि हर चीज बदल रही है. ये पेड़ ऐसा ही रहेगा, ऐसा ही था, या ये बदल रहा है, ऑब्जर्व करो. हवा को ऑब्जर्व करो, बदल रही है कि नहीं. टेम्परेचर को ऑब्जर्व करो, बदल रहा है कि नहीं. ठंड गर्म बदल रहा है, हवा की स्पीड बदल रही है, वो तो आपके शरीर से ऑब्जर्व कर सकते हो. पेड़ बदल रहा है कि नहीं, हमेशा से इतना बड़ा था, नहीं, पहले छोटा था, अब बड़ा हो गया, तो बदल रहा है ना. कैसे बदल रहा है, एक झटके में बदल रहा है या धीरे धीरे बदल रहा है, धीरे धीरे बदल रहा है. एज आपके विचार, आंख बंद करो, अभी क्या आ रहा है दिमाग में, अभी कुछ था, अभी कुछ हो गया, बदल रहा है, सब कुछ बदल रहा है, और तुम्हारा शरीर भी बदल रहा है. तुम 4 साल पहले की फोटो लेके आओ, उस टाइम तुम क्या थे, अभी तुम क्या हो, ये बदल गया. तो कैसे बदला, धीरे धीरे बदला. ये मकान बदल रहा है कि नहीं बदल रहा है, मकान भी बदल रहा है, तो रिपेयर मेंटेनेंस का कोई जरूरत नहीं होता, ये टूट जाता है, रंग करना पड़ता है, सब कुछ बदल रहा है, एवरीथिंग इज चेंजिंग. इस बात पे एकदम ठोक बजा करके बच्चों को समझ में आ जाए, ये मुश्किल नहीं है. इसको करने के बाद आप ये बोलिए कि अच्छा तुम खाना खाते हो, तुम्हारा शरीर बदलता है कि नहीं बदलता है, तो बोलेगा हाँ बदलता है. और नहीं खाओगे तो, उपवास रखोगे तो रुक जाएगा शरीर, बदलेगा नहीं, नहीं नहीं तभी भी बदलेगा. पर वो बदलाव और ये बदलाव दोनों एक जैसा होगा, नहीं नहीं. अगर खाएंगे नहीं तो 3 दिन बाद खड़ा भी नहीं हुआ जाएगा, वो दूसरी तरह का बदलाव होगा. खाएंगे तो दूसरी तरह का बदलाव, दोनों बदलाव तो होगा, चेंज तो होगा, लेकिन अलग अलग चेंज होगा. अच्छा खाना खाएंगे, एक तरह का चेंज, कुछ जहरीला खाना खा लिया, दूसरी तरह का चेंज. ये बात भी बच्चे को समझ में आ जाती है, हर बच्चे को समझ, ये मुश्किल नहीं है. उसके बाद आप ये बोलिए कि अब ये जो चेंज है, ये हिस्ट्री क्या है. हिस्ट्री इज अ स्टडी ऑफ दिस चेंज. ये जो बदलाव हो रहा है, इसी का अध्ययन इतिहास है. और
ये कभी कभी हमारे वर्तमान को समझने के लिए कि भाई मैं बड़ा हो गया, मैं बहुत बीमार रहता हूं, तो ये क्यों ऐसा है, तो आपको अपने हिस्ट्री में जाना पड़ता, कुछ गंदा खाया था 3 दिन पहले इसलिए अभी बीमार हुए, ये हिस्ट्री, वो कारण कहां है 3 दिन पहले या 10 दिन पहले, तो उसको समझते हैं तो फिर आज का इलाज हो सकता है। तो ये हिस्ट्री की इंपॉर्टेंस को तरह तरह से, कि कोई अगर एलियन आ जाए आसमान में और वो भारत के लोगों को, सब दुनिया के, दुनिया को भ्रमण करे और भारत भी आए, तो वो बोलेगा सब दुनिया के लोग तो अपनी भाषा में बात करते हैं, ये भारत के लोग अंग्रेजी में क्यों बात करते हैं। तो अगर उसको ये बात समझनी हो तो क्या करेगा, तो उसको पास में जाना होगा कि अच्छा अंग्रेज आए थे, वहां से वो मैकॉले आया, उसने शिक्षा दिया, ये सब हुआ तो ये हो गया। हिस्ट्री में जाए बिना आपको समझ में नहीं आएगी बात को, ये यहाँ के लोग पैंट कमीज क्यों पहनने लगे, तो हिस्ट्री में जाना होगा। तो ये सब बहुत मामूली तरीके से आप बच्चों को समझा सकते हैं वास्तविकता से जोड़ के। हमने एक ही मंत्र पकड़ा कि वास्तविकता को सेंटर स्टेज में रखिए, रियलिटी को सेंटर स्टेज में रखिए, तो चीजें बहुत आसान हो जाती है। मतलब इवन मैथ, साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, एवरीथिंग, वास्तविकता को सेंटर स्टेज रखेंगे तो आपका बहुत, हर जगह नहीं हो पाएगा ये भी मैं जानता हूं, लेकिन बहुत जगह थोड़ा परिश्रम, थोड़ा दिमाग लगाने से बहुत जगह हो जाता है, और वो फिर बच्चे के रियलिटी, बच्चे के संसार से वो बात जुड़ती है, बच्चे को वो रियल लगता है वो चीज। एक और उदाहरण, ये तो हम लोगों ने ये कहा कि हिस्ट्री इज अ स्टडी ऑफ दिस चेंज, एंड दो चेंज है वो दो प्रकार का होता है, एक तो चेंज हो रहा है, किस डायरेक्शन में चेंज, अच्छा खाना खाया एक डायरेक्शन में चेंज, बुरा खाना खाया दूसरे डायरेक्शन में चेंज, उपवास रखा तीसरे डायरेक्शन में चेंज, एंड स्पीड ऑफ चेंज, बहुत जल्दी आप बीमार पड़ गए, बहुत जल्दी आप ठीक हो गए क्योंकि आपने औषधि लिया, आप जल्दी ठीक हो गए, आप नहीं लेते तो भी आप ठीक हो जाते, थोड़ा टाइम ज्यादा लगता। तो स्पीड ऑफ चेंज एंड डायरेक्शन ऑफ चेंज, दिस इज व्हाट हिस्ट्री इज ऑल अबाउट, ऐसे हम लोगों ने एक्सप्लेन किया। तीसरी बात हम लोगों ने एक्सप्लेन की वास्तविकता से जोड़ते हुए कि हिस्ट्री इज अ मैटर ऑफ इंटरप्रिटेशन, यानी आप किस दृष्टि से देखते हैं उस पर निर्भर करता है। आज बहुत लोगों को है जो ये मानते हैं कि अंग्रेजों के आने से हिंदुस्तान का बहुत फायदा हुआ, रेल आ गई, टेलीफोन आ गया, वगैरह वगैरह, है ना, बहुत लोग ये मानते हैं कि नहीं साहब बहुत नुकसान हुआ। तो हम लोगों ने बच्चों को कैसे करें, तो हम बोले कि ठीक है 4 बच्चे गांव से हमारे स्कूल आ रहे हैं, उस रास्ते में 20 मिनट का समय लगता है, आपके बच्चे बस से आते 1 घंटा लगता है उनको घर से यहाँ आने में, 1 घंटे में 4-5 बच्चे आपस में बात करते हैं, बहुत कुछ देखते हैं खिड़की के बाहर, हाँ, कोई को कुछ होता है, कोई को कुछ होता है। स्कूल आने से आप पूछें बच्चे से कि अच्छा तुम अभी बस से आए, हाँ बस से आए, कितनी देर लगा, इतनी देर लगा, सब लोग साथ में थे, सब लोग साथ में, अच्छा बताओ क्या क्या हुआ, एक बच्चा कुछ बताएगा, दूसरा बच्चा कुछ और बताएगा, तीसरा बच्चा तीसरी बात, चौथा बच्चा चौथी बात, अरे साथ आए ना, हाँ साथ आए, चारों अलग अलग बात बोल रहे हो कैसे। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप क्वेश्चन डाल दीजिए उनके, वो पूछ सोच, क्वेश्चन सबसे पावरफुल टूल है टू ड्रॉ द अटेंशन। अगर आप मुझसे नाराज भी हैं और मैं आपसे पूछूं आप किस गांव से हो, आपका मन नहीं है इस आदमी से बात ही नहीं करना मुझे, लेकिन मेरा प्रश्न सुन लिया आपने तो आपका दिमाग गांव तो पे चला जाएगा। तो प्रश्न इज द मोस्ट पावरफुल टूल टू ड्रॉ द अटेंशन। तो बच्चे को पूछा कि भाई क्या हुआ, तो चारों ने 4 बात बोली, तो फिर आप बोलोगे देखो ऐसा ही हो, कोई झूठ बोल रहा है, नहीं झूठ नहीं बोल, सब सच बोल रहे, लेकिन चारों ने 4 तरह से देखा, इसमें फिर आप परसेप्शन को जोड़ सकते। ये भाषा के सत्र में और हिस्ट्री के सत्र में ये काम किया जा सकता है।
भाषा में भाषा ही तो सिखानी है, किताब थोड़ी ना सिखानी है। तो इसके जो देखा उसको लिखो, फिर उस पर। तो चार मुख्य बात यह है कि चार अलग अलग तरह से एक ही घटना को देखा। ऐसा क्यों होता है इस पर डिस्कशन करें, इससे आप फिर बात को ले आएंगे। अब सबकी दृष्टि अलग अलग होती है, सबका परसेप्शन अलग अलग होता है, और फिर इसको और अगर बड़े उम्र के बच्चे हैं तो इसको और गहराई में ले जा सकते हैं कि दृष्टि दूषित होती है तो हमको घोड़ा गधा दिखाई देता है, और हमको गधा लगता है कि गधा ही है, वो सुनने में भी होता है, सुनने वाला शब्द तो एक ही बात बोल रहा है लेकिन उसका अर्थ हम सब इंटरप्रेटेड कर रहे हैं ना। शब्द सुनते हैं कान से, कान में शब्द पड़ा, फिर शब्द को मीनिंग में कन्वर्ट करते हैं। मेरे साथ भी ये हो रहा है, मैं बोल रहा हूं, मेरे अंदर कुछ है, उसको मैं एक शब्द देता हूं हिंदी में या अंग्रेजी में, एक प्रोसेस अंदर चलता है, और फिर आप वो शब्द सुनते हैं कान से, और फिर वो कान से सुने हुए शब्द को आप अर्थ में परिवर्तित करते हैं। ये फोर वे प्रोसेस है। मेरे अंदर कुछ चला, उसको मैंने शब्द दिया, ये एक, फिर वो शब्द आपके कान में पड़ा नंबर दो, फिर आपके कान में पड़े हुए शब्द को आपने पुनः कन्वर्ट किया, तीन। ये तीन तो मिनिमम क्रिया है, ज्यादा है लेकिन तीन मिनिमम है। तो आप जब वो शब्द को अर्थ में कन्वर्ट कर रहे हैं, वो अर्थ और मेरा अर्थ एक नहीं है, तो देयर इज नो कम्युनिकेशन। पर नॉर्मली क्या होता है, आप भी वो शब्द से परिचित हैं, मैं भी उस शब्द से परिचित हूं, और हम शब्द और अर्थ में भेद नहीं करते, तो हम ये मान लेते हैं कि ये जो इन्होंने बोला हमने समझ लिया। ऐसा होता है कि नहीं, हस्बैंड वाइफ के बीच में भी होता है, फिर बोलते हैं कि हस्बैंड बोलता नहीं नहीं मेरा वो अर्थ नहीं था, मेरा वो मतलब नहीं था, पर तुमने तो वो कहा, भाई वो कहा शब्द था लेकिन उसका अर्थ वो नहीं था जो तुम समझे। ये मामूली सी बात हम बच्चों को बता रहे हैं कि नहीं बता रहे, हम लिसनिंग पे जोर दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। हियरिंग इज डिफरेंट फ्रॉम लिसनिंग। हियरिंग खाली शब्द को सुना, लिसनिंग मतलब आपने अर्थ को समझा। किसके अर्थ को? आपके अंदर बैठे हुए अर्थ को नहीं, जिसने कहा उसके अर्थ को। इसलिए भगवान बुद्ध का एक किस्सा आपको सुनाता हूं। बुद्ध का जब परिनिर्वाण हो गया, उसके कई सालों के बाद उधर एक चिंता हुई कि इन्होंने 40-45 साल इतना बोला, इतना खाली बोलते गए बोलते गए बोलते गए, तो उसको कहीं इकट्ठा करना चाहिए, नहीं इकट्ठा करेंगे तो कोई बोल, कल के दिन कोई आएगा बोलेगा बुद्ध ने ये कहा, उनके नाम से कुछ भी बोलने लगेगा, तो उसको कहीं इकट्ठा करना चाहिए। तो ये बात सबको ठीक लगी, तो उस टाइम 500 अरहंत, अरहंत वो स्टेज मानते हैं वो लोग कि इसके बाद इसका जन्म नहीं होगा, मतलब सब विकारों से मुक्त हो गया वो, तो उसका कोई अहंकार भी नहीं है, उसकी कोई लोकेशना की भी चेष्टा नहीं है, तो वो प्योर है, तो इसलिए वो जो बोलेगा वो सही मान लिया जा सकता है। तो ऐसे लोगों को इकट्ठा किया, 500 लोगों को, और उनको कहा आपने जो जो सुना उसको बताइए और हम लोग उसको सबको याद कर लेंगे। आप अगर पाली के श्लोक सुनेंगे बुद्ध के, तो वो हमेशा तीन शब्द उसके पहले आते हैं, वो है एवं मे सुतंग। क्या मतलब है इसका? ऐसा मैंने सुना, दस आई हर्ड, दे नेवर से बुद्धा सेड सो, द रिस्पॉन्सिबिलिटी इज माइन। तो हम लोग जब बात करते हैं तो बहुत बार बोलते हैं आपने ऐसा कहा, भाई हमने तो नहीं कहा ऐसा, आपने ऐसा सुना। ये डिस्टिंक्शन करना हमारे बच्चों में ये एक तरह से कंपलसरी होना चाहिए कि उनको लिसनिंग की आदत पड़े।
और वो अजम्पशंस को पहचान पाए कि ये मेरी अजम्पशन है, वो दूसरे से प्रश्न करें तो ये ऐसे प्रश्न करें कि मैं आपने जो बोला था मुझे ऐसा ऐसा सुनाई दिया, इस पर मैं ये प्रश्न कर रहा हूं क्या ये सही है, तो आप बोले नहीं ये ऐसा गलत सुना तुम, तो इस तरह की बहुत सारी प्रोजेक्ट उसका बनाए हम लोग, अब बहुत चीजों पे बनाए, हिस्ट्री पे बनाए, खाने पे बनाए, पेड़ों पे बनाए, नदी पे बनाए, जानवरों पे बनाए, खेती पे बनाए, बीजों पे बनाए, ऐसे अलग अलग विषयों पे बनाए, मतलब द आइडिया वॉज कि जो भी लोकल है, स्थानीय है, उसको हमको सेंटर स्टेज रखना, स्थानीय को, स्थानीय उसका नाम दिया था स्थानीय परिवेश से शिक्षण। अब 35 से एक 30 वो सरकारी जब स्कूल खुला हम विड्रॉ कर गए, वो पैसे वैसे का बहुत झंझट है, पैसा लाओ चलाओ स्कूल, और फिर हमारा जो है 20 टीचर को, असीम प्रेम जी आपका बैंगलोर का ही आदमी है, वो 20 टीचर को हमारा ले गया 10 times सैलरी पे, 10 times, सब तैयार माल चाहिए था उसको सब। हमारे साथ 2 साल प्रोजेक्ट किया और वहाँ वो लोग के बड़े लोग आते थे सब, डायरेक्टर वायरेक्टर सब, हम लोग भी सोचे हम लोग बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, देखो ये लोग आते हैं, वो 2 साल में पोच करके ले गए सब। जी ಯಾಕೆ ಅಂತ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿದಾಗ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಅನ್ನೋ ಇತಿಹಾಸದ ಸಭ್ಯ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಅನ್ನೋ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಹೋಗ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಏನೇನು ನಾಶ ಆಯ್ತು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಜಾಸ್ತಿ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಹೊರತಾಗಿ ನಾವು ಏನ್ ಅಚೀವ್ ಮಾಡಿದೀವಿ ಅಂತ ಜಾಸ್ತಿ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಬ್ರಿಟಿಷರು ಬಂದ್ರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನಾಶ ಮಾಡಿದ್ರು, ಮೊಘಲರು ಬಂದ್ರು ಇದನ್ನ ನಾಶ ಮಾಡಿದ್ರು, ಹೀಗೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇಂಥ ದೇವಾಲಯಗಳಿತ್ತು ನಾಶ ಆಯ್ತು, ಇಂಥದ್ದೇ ಜಾಸ್ತಿ ಹೈಲೈಟ್ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ ಹೊರತಾಗಿ ನಾವು ಇಂಥ ಅಚೀವ್ ಮಾಡಿದೀವಿ, ನಾವು ಇಂಥ ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದೀವಿ, ಇಂಥ ಜಗತ್ತಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ ಅನ್ನೋದು ಜಾಸ್ತಿ ಇಲ್ಲ. ಸೊ ಅದು ಮಕ್ಕಳಿಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಇದನ್ನೇ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ನಾಶ ಆಗಿದ್ದೆ ಆಯಿತು ಅದೇ ಆಯಿತು ಅಂತ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇದರಿಂದಾಗಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಏನಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿರೋ ಅಚೀವ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಗೊತ್ತಾಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಆಸಕ್ತಿ ಕಮ್ಮಿ ಆಗ್ತಿದೆಯೇನೋ, ಇದು ನಾವು ಹೇಗೆ ಸಾಲ್ವ್ ಮಾಡ್ಕೊಬೇಕು ಅಂತ ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ. ಎರಡನೇ ಪ್ರಶ್ನೆ ಏನು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾವು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯನ್ನು ಹೇಳ್ಕೊಡುವಾಗ ಉದಾಹರಣೆಗೆ ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಏನ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ, ಬೆಳಗ್ಗೆ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನಿಗೆ ಮನೆ ಹಿರಿಯರಿಗೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ಬಿಟ್ಟು ಬಾರಪ್ಪ ಇದು ಒಳ್ಳೇದಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಇಲ್ಲಿಂದ ಆರಂಭ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಆದ್ರೆ ಇಷ್ಟೊಂದೆಲ್ಲ ನಾವು ತುಂಬಿಸಿ ಕಳಿಸಿದಾಗ ಮಕ್ಕಳು ಮನೆಗೆ ಹೋದಾಗ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ ನಮಸ್ಕಾರನೇ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಡಲ್ಲ, ಮತ್ತೆ ಜಾಯಿಂಟ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿನೇ. ಯಾಕೆ ಅಂದ್ರೆ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನೇ ಅವ್ರ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತಿರಲ್ಲ, ಆದ್ರಿಂದಾಗಿ ಅವ್ರು ಮಾಡಿಸ್ಕೊಳಲ್ಲ. ಮಕ್ಕಳು ಹೇಳಿದಿದೆ ಸತ್ಯದ ಮಾತು, ಅಪ್ಪ ಬಾತ್ರೂಮ್ಗೆ ಹೋದ್ರೆ ಬಾತ್ರೂಮ್ಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡಕ್ ಹೋಗ್ತಾರೆ ಮಕ್ಕಳು, ಮಾಡಿಸ್ಕೊಳಲ್ಲ. ಯಾಕೆ? ಅವ್ರು ಅವ್ರ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡಿರಲ್ಲ. ಸೊ ಇಂಥ ಸಿಚುವೇಶನ್ ಎಲ್ಲ ಇದ್ದಾಗ ನಾವು ಇಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹೇಳ್ಕೊಳೋದ್ರಲ್ಲ, ಆನೆ ಸ್ನಾನ ಮಾಡಿದಂಗೆ ಆನೆ ಸ್ನಾನ ಮಾಡಿ ಮೈಮೇಲೆ ಮಣ್ಣು ಹಾಕೊಳ್ತ ಮತ್ತೆ ಹೋಗಿ. ಹಾಗೆ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಅಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಕಳಿಸೋದು, ಮನೆಗೆ ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳೇ ಯಥ್ವಾತತ್ವ ಮಾಡಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾಗ ಮತ್ತೆ ಮಾರನೇ ದಿನ ಮಕ್ಕಳು ಬಂದಾಗ ಫುಲ್ ರಿಫ್ರೆಶ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ನಾವು ಮತ್ತೆ ಹೊಸ್ದಾಗಿ ತುಂಬಿಸ್ಬೇಕು. दो प्रश्न पूछ रहे हैं, दो प्रश्न और एक रिमार्क. अन्ना का प्रश्न ये था कि बच्चों को एक फर्स्ट स्टैंडर्ड से एट स्टैंडर्ड बच्चों में हिस्ट्री में शायद इसीलिए इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि सिर्फ उनका मानना है कि बुक में सिर्फ यही सिखाते हैं कि कोई आया हमारे देश में destroy kiya temples ko destroy kiya, so we are only teaching them what is not right or what happened with India, and we never talk about the achievements of Indians, whatever great things are there about Indians, and that's why children are not interested to really study that. And that is one problem why we think history is not very interesting for children. How do we solve it? So you have abhirudhi ko nahi sunate ho, koi abhirudhi ka vishay nahi hota hai history mein, haan theek baat, jo pehle se क्या होगा. दूसरा प्रश्न ये था कि यहाँ पे हमारे स्कूल में बहुत बहुत सी इंटरेस्ट
समझ से संस्कार के बारे में सब कुछ बताते हैं बच्चों को, बोलते कि आप माता पिता का चरण छुओ रोज, ये सब करो आओ, पर घर में उनका ऐसा होता है कि वो खुद पेरेंट्स रिफ्यूज करते कि वी डोंट वांट यू टू स्पेंड आवर फी बिकॉज़ दे डोंट गो बैक टू देयर पेरेंट्स. जो भी हम इतना कष्ट लेके सिखाते हैं बनाए करते हैं, द पेरेंट्स वुड हैव मेड टू फील द चिल्ड्रन दैट ओके इट्स नॉट नीडेड. मैं जो बोल रहा था ना मेन स्ट्रीम का बात, यही तो है मेन स्ट्रीम. मैं यही कह रहा हूँ, ये सब चीज को हमको रिकग्नाइज करना होगा. ये सिर्फ एक तो है सरकार का सिस्टम जिसमें आप काम कर रहे हैं, लेकिन ये भी एक है ये पेरेंट्स का जो बाहर का एटमोसफेयर, उसमें पेरेंट्स ही नहीं है सिर्फ, उनके दोस्त लोग भी होंगे, वो बड़े होंगे जब सेवेंथ एट्थ में जाएंगे तो वो मार्केट भी जाएंगे, मॉल में भी जाएंगे, वहाँ भी कुछ देखेंगे, सिनेमा भी देखेंगे, वो सबका इन्फ्लुएंस आएगा. दिस इज मेन स्ट्रीम. ये ब्रह्मपुत्र की जो मैं बात कर रहा हूँ वो सिर्फ एक नहीं है, उसमें बहुत सारे करेंट्स हैं. ये सबको हमको, ये दिस आर द प्रॉब्लम्स ऑफ मॉडर्निटी. ये कोई आसान नहीं है. और ये आपका जो हिस्ट्री वाली बात है उससे मैं सही सहमत हूँ कि हमने ज़्यादातर हिस्ट्री इसी तरह की पढ़ाई है, लेकिन मैं बोलो और भी उसको नज़दीक लाइए. हमारी फैमिली हिस्ट्री भी है, हर बच्चे की फैमिली हिस्ट्री है. वो बैंगलोर में ही नहीं है हर बच्चा, आज से तीन जनरेशन पहले वो किसी गांव में होगा, चार जनरेशन पहले. उसको बोलिए अपना फैमिली हिस्ट्री को ट्रेस करे, किस गाँव से था, क्या करते थे वो लोग, कैसे वो लोग यहाँ पर आए, क्या क्या हुआ. जैसे हम लोग एक बार एक घर हिस्ट्री के प्रोजेक्ट में हमने अपने गांव में ये किया, बच्चों को बोला कि क्योंकि हमारे गांव छोटे गांव हैं, 15 परिवार 20 परिवार का एक गांव, और कोई भी जाति के लोग हों लेकिन वो सबका खाना पीना रहन सहन करीब करीब एक जैसा है, ज़्यादा फर्क नहीं. तो हम लोगों ने बच्चों को बोला देखो एक ऐसा कोई चीज़ तुम्हारे घर में बनती हो या तुम्हारे आसपास बनती हो घर में, कोई खाने की चीज जो कि तुम्हारे और जगह नहीं बनती है उसी घर में बनती है, ऐसे कोई चीज है क्या, लेके ढूंढ के लाओ. तो ढूंढ के लाए, हाँ हमारे या मेरे पड़ोस में एक ऐसी चीज बनती है जो हम लोग और जगह नहीं बनती है. तो फिर इस पर डिस्कशन हुआ कि ये कैसे हुआ. तो उसको पूछा कि पता करो ये कब से बनने लगा. तो वो पता करके आए कि जब हमारे भाई की शादी हुई थी तो उसकी जो वाइफ आई, उसकी जो पत्नी आई, वो ये चीज लेके आई, यहाँ इंट्रोड्यूस किया उसने. तो एक पर्टिकुलर इंटरवेंशन आपके घर में हुआ शादी की वजह से, एक बदलाव आया, और उस बदलाव का ये असर है कि ये आज आप ये खाना खा रहे हो. सो यू कैन, ये जो बच्चे हैं इनकी पर्सनल हिस्ट्री की भी हम बात कर सकते हैं कि हाउ थिंग्स हैव चेंज्ड. उनके दादा जो ड्रेस पहनते हैं और जो उनके पिताजी जो ड्रेस पहनते हैं और वो जो ड्रेस पहनता है, इसमें जो बदलाव आया है वो कैसे आया, वो कब से चेंज हुआ. या और सोने का तरीका, पहले हम लोग जमीन पे ही सोते होंगे सब लोग, अब बेड पे सोने लगे, पहले जमीन पे ही बैठते होंगे अब हम सोफा पे बैठने लगे. ये टेलीविजन आने से क्या चेंज हुआ घर में, इन द कॉन्वर्सेशन में, बातचीत में, वार्तालाप में. ये बहुत तरह से आप उसको प्रोब कर सकते हैं. तो आपके ऊपर है कि आप बच्चों से किस तरह देखने को बोलें, वो जिस तरह बोलेंगे उधर देखने लगेंगे वो लोग, और उससे आप हिस्ट्री को जोड़ सकते हैं. तो इट इज़ नॉट जस्ट अबाउट मुगल्स, और उसमें भी हम तो कल बोले आपको, मैंने थोड़ा बहुत वो विक्रम सम्पत का मैं किताब लेके पढ़ने वाला हूँ, उन्होंने कुछ वॉडियार्स पर लिखा है, सुना है, बहुत अच्छी किताब है. तो अगर ये वॉडियार लोगों ने काम किया, अच्छा काम किया, तो उसकी बात होनी चाहिए ना. हम तो खाली गड़बड़ी, ठीक बात है, हमारी हिस्ट्री में सिर्फ हमको यही दिखाया कि हम तो हमेशा हारे ही हैं. ये तो चैलेंज है ही. अभी दो ही चैलेंज है मेरे हिसाब से, बड़ा चैलेंज वो वन, एक है मॉडर्निटी को समझना और उसको जहां जहां हो सके उसको चैलेंज करना. दूसरा जो भारतवर्ष के बारे में नैरेटिव बना हुआ है, चाहे वो जाति का हो, चाहे वो आक्रमण को लेके हो, चाहे वो हमारी कमजोरी को लेके हो, ये जितना भी नैरेटिव बना हुआ है, इस नैरेटिव को ठीक करना. सर, एक बात बोलना चाहता हूँ, ऐसा नहीं है, बहुत लोग
हम सोच रहे हैं कि ऐसे हमेशा हिंदुस्तान को या फिर इंडिया को नीचा देखना, ऐसा नहीं है. बुक्स में ऐसे आजकल तो बहुत चेंजेस है, बट वी हैव नॉट कम आउट ऑफ द आइडिया दैट इट हैज बीन प्रोपगेटेड लाइक दैट फॉर अ लॉन्ग टाइम. स्पेशली लास्ट 5 टू 10 इयर्स देयर हैज बीन अ लॉट ऑफ इंप्रूवमेंट एंड चेंज, एंड द एम्फेसिस इज बीइंग गिवन दैट इट वाज एन अचीवमेंट और इट वाज what they contributed, the kings contributed. Right. Raja Maharajaon ne kya kiya tha ki ab logon ko ye sab temples mile hai, ye sab rahe hai. Par uske saath ye bhi effect of modernism hai ki because of that we cannot just stay back in that time. Aaj kal ka jo bhi hai usko bhi accept karna chahiye. Like you know the effect of communism, wo bhi history mein hi aata hai. Baad mein jo bhi effect of all the western influence on India, because जब seventh में हम इंडिया की हिस्ट्री पढ़ते हैं, फिर eighth में जाके हम ब्रिटिश हिस्ट्री, जब ब्रिटिश इंडिया में आए थे, तो ऐसे हम नहीं बोल सकते कि अभी भी वैसे ही है books. The perspective has changed, but it's for us to welcome that change and then get into the change. Yeah, I've not seen the latest books and all that, so maybe you are right, but you know what I still feel. For instance, I'll give you an example. I went to, about 10 years ago, I went to Ajanta Ellora. And I was there for 4 or 5 days. And I went, when I saw Ajanta and Ellora, I couldn't complete in 4 days. It is so huge. And when I realized that these temples or these caves have been made over a period of 300 years. 300 years. Taj Mahal was made in one generation. These temples were made in 300 years, generation after generation after generation. मतलब मेरे पिताजी ने भी काम किया, मैंने भी काम किया, मेरे बेटे ने भी काम किया, उसके पुत्र, ऐसे generation. और कोई राजा ने नहीं बनवाया. ये जो दिमाग में एक माइंडसेट है कि नहीं नहीं मुगल ने नहीं बनाया, हिंदू राजा ने बनाया, ये अजंता एलोरा को राजा ने नहीं बनवाया. तो ये फर्क तो आ रहा होगा. मैंने नहीं देखी ये किताब कि भाई मुगल ने नहीं बनाया, हिंदू राजा ने बनाया. मैं ये कह रहा हूं पर ये देश दूसरी तरह से चला है. वो दृष्टि आई है कि नहीं किताब में, आई एम नॉट सो श्योर. कि ये जनरेशन आफ्टर आर्टिजन्स की कम्युनिटी ने इसको बनाया फ्रॉम द ओन इंस्पिरेशन. सब कुछ लोग होंगे उसके पीछे, लेकिन वो राजा लोग नहीं थे. वो एक परंपरा थी, वो धार्मिक परंपराओं की उसमें बना, जहां तक मुझे लगता है कि जैसे बौद्ध लोगों ने बनवाया या जैन लोगों ने बनवाया या हिंदू लोगों ने बनाया, पर राजा ने कुछ सहयोग किया होगा. पर कि यू कैन नॉट एट्रीब्यूट इट टू दिस पर्टिकुलर किंग और दैट पर्टिकुलर किंग. दिस समाज जो चला है, ये जो आज की दृष्टि है, ऐसा रहा कि राजा ही नहीं कुछ की, जो किया किया. ऐसे नहीं चला भारतवर्ष. राजा लोगों ने ऑब्स्टेकल्स को दूर करने का काम किया. समाज अपने हिसाब से चलते रहा है. आपको उसका एक उदाहरण बहुत अच्छा देता हूं. ये हमारी हिस्ट्री बुक्स में नहीं है, अभी तक नहीं है, और ये अंग्रेज हिस्टोरियंस भी इसको स्वीकार करते हैं कि 1750 में भारतवर्ष में 33% वर्ल्ड का 33% मैन्युफैक्चरिंग यहां होती थी. अप टू 1750 अंग्रेजों के आने तक, मतलब अगर दुनिया में 100 रुपए का उत्पादन हो रहा है, इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस, आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ एग्रीकल्चर, मैं खेती की बात नहीं कर रहा हूं, इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस अगर 100 रुपए का होता था तो भारत में 33 रुपए उसमें से होता था. कितना बड़ा उत्पादन. आज हम 2% पे भी नहीं है, है ना. और ये उत्पादन किस चीज का होता था, ये सबसे ज्यादा तो कपड़ा, कॉटन. कॉटन माने कॉटन फैब्रिक, नॉट कॉटन मतलब कपास. नहीं, कपास तो होती थी, पर फैब्रिक और लोहा, तांबा, इस तरह का जिसको आप इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस कहेंगे, वो यहां बनता था. और इसके यहां, अच्छा ये भी बात हो जाती जो मैंने बोला, यहां तक बात हो जाती, पर इसके आगे बात नहीं जाती कि भाई ये कौन बनाता था. ये हमारी किताब में आना चाहिए कि इसको बनाता कौन था. इसको कोई राजा नहीं बनाता था, राजा नहीं बनाता था. इसको कोई सेठ साहूकार भी नहीं बनाता था, वैश्य लोग नहीं बनाते थे. इसको बनाने वाली कम्युनिटी कौन थी, जिसको हम कारीगर समाज बोलेंगे, लोहार,
बढ़ई, कुम्हार, लुहार, ये जितने कारीगर समाज, आर्टिजन क्लास, और सारे के सारे इस तरह के जो कम्युनिटी है, जो कारीगर समाज की कम्युनिटी है, वो कौन है? वो ब्राह्मण नहीं है, वो क्षत्रिय नहीं है, वो वैश्य नहीं है, कौन है? जिसको हम लोग शूद्र और अतिशूद्र बोलते हैं, वो लोग हैं जो भारतवर्ष में 80% जिनकी आबादी है हिंदुओं में, है ना? ब्राह्मण, वैश्य और क्षत्रिय तीनों को मिला लीजिए तो 20% से ज्यादा नहीं है, 80% यही लोग हैं, यही लोग कारीगर थे। ये किसी के अंदर जाके नौकरी नहीं करते थे। सबसे मुख्य बात यह, आज के दिन नौकरी वाला समाज हो गया हमारा, ये लोग नौकरी नहीं करते थे, ये अपने घर में बैठ के, अपने घर में ही इनका कारखाना, अपने घर में ही खड्डी लगा हुआ है और हैंडलूम का काम हो रहा है, अपने घर में ही लोहा बन रहा है, अपने घर में ही कागज बन रहा है, अपने घर में ही कपड़ा बन रहा है, सब कुछ अपने घर में ही, घर ही कारखाना है। ये बात भी बहुत महत्वपूर्ण है। माने अंत में ये क्या, इसका क्या मतलब हुआ कि वो खुद के मालिक थे, दे वर नॉट वर्किंग अंडर समवन, दे वर नॉट वर्किंग फॉर समवन, दे वर देयर ओन मास्टर्स। कितनी बड़ी बात है, मामूली बात है। आज तो हम सब नौकर हो गए भाई, सब 30 तारीख का इंतजार करते हैं 1 तारीख को नौकरी मिल जाए, दे आर देयर ओन मास्टर्स, और इसलिए वो 4 से 5 घंटे काम करते हैं। ऐसा नहीं है आज की तरह कि सुबह गए खटते खटते रात तक काम कर रहे हैं, ओवर टाइम भी कर रहे हैं, नहीं, 4 घंटे काम करते हैं, 4 से 5 घंटे इंडिया का नॉर्म है, 4 से 5 घंटे काम करना है। उस कभी हो गया ज़्यादा तो अलग बात है, नॉर्मली इससे ज़्यादा काम नहीं, उसके बाद कुछ समाज का भी काम करना है। काम क्या करना है? जाके गप्पे मारनी है, हालचाल पूछना है, कैसे हो भाई, धर्म अधर्म की बात करनी है, कुछ झगड़ा हो गया उसको निपटाना है, लोगों को समझाना है, भजन कीर्तन करना है। आप एक किताब मैंने अभी छापी पिछले साल, नाम हिंदी में है अंधेरी रात के तारे, वो गुजरात मूल किताब जूजाती में लिखी हुई है, एक किशन सिंह चावड़ा की लिखी हुई, वो अब उसमें किशन कहानी सुना दूं क्या? हाँ, तो किशन सिंह चावड़ा जो थे वो बहुत गरीब परिवार के आदमी, बड़ौदा में रहने वाले, बहुत गरीब ब्राह्मण आदमी थे, तो MA कर लिया उस जमाने में, ये बात है 1920 के आसपास। उसके बाद उनको बड़ौदा महाराजा के यहाँ दीवान की नौकरी मिल गई, वो दीवान बन गए बड़ौदा महाराजा के, नहीं सॉरी नॉट बड़ौदा, पन्ना महाराजा, नीलमगढ़ पन्ना, ये मध्य प्रदेश में। तो वो बड़े सात्विक किस्म के आदमी, मतलब एकदम प्योरिटन थे वो, और राजा के यहाँ दीवान बना हुआ, तो राजा के यहाँ तो रोज महफिल लगती है, शाम के समय शराब भी होगी, नाच गाना भी होगा, ये सब होता था, और इनको बड़ा अनकंफर्टेबल फील होता था उसमें, क्योंकि ये एकदम प्योर आदमी, पर दीवान है तो रहना भी पड़ता था। तो ये बार बार भाग के गांधी जी के पास जाते थे, क्योंकि ये गुजराती थे, गांधी जी को जानते होंगे कि, और रोते थे वहाँ जाके कि मेरे को देखो क्या मेरा किस किस्मत है, राजा के साथ ये सब करना पड़ता है, और मैं तो बहुत मतलब अच्छा नहीं लगता। तो गांधी जी ने एक दिन इनको डांटा खूब कस के कि ये सब तुम नाटक करना बंद करो, तुमको पैसे की ज़रूरत है, काम करना है तो काम करो, और रोना धोना बंद करो, और अगर तुमको इतना खराब लगता है तो नौकरी छोड़ो। ये क्या मतलब है, नौकरी भी करोगे, मेरे पास आके रोगे, और अपना उस टाइम थोड़ा ठीक हो जाओगे, जैसे लोग गंगा में डुबकी लगा के पाप धुल जाता फिर से जाके पाप करते हैं, ऐसे नहीं चलेगा। आप एक या ये करो या वो करो। तो इन्होंने नौकरी छोड़ दी, बैचलर आदमी थे, पैसा बना ही लिया था काफ़ी कुछ, छोड़ दिया, और उसके बाद ये घुमक्कड़ बन गए। सो ही ट्रैवल्ड ऑल ओवर, और जहाँ जाते थे इनकी आँख में ऑब्जर्वेशन का इनका गजब का एक स्किल था, तो ये देखते थे चीज़ों को। बाद में जब बूढ़े हो गए तो अहमदाबाद में आके उमाशंकर जोशी एक पत्रिका निकालते थे संस्कृति नाम से, तो वहाँ दफ्तर में बैठ के, ऑफिस में बैठ के ये लोग शाम को गप लगाते थे।
तो गप में क्या होता था कि ये अपने किस्से सुनाते थे, तो उमा शंकर जी ने इनको कहा तुमको इतने किस्से याद हैं, एक हमारे संस्कृति मैगजीन में एक कॉलम लिख दो। तो इन्होंने उधर कॉलम लिखना शुरू किया, उसी कॉलम का कंपाइलेशन ये किताब है अंधेरी रात के तारे। इसमें एक किस्सा है कि इनके बड़ौदा में एक मंदिर था, इनके मोहल्ले में, उस मंदिर में शाम को धीरे धीरे करके सब लोग इकट्ठा होते थे, उसमें चमार भी आता था, लुहार भी आता था, कुम्हार भी आता था, ब्राह्मण भी आता था, सब जाति के लोग आते थे और सब लोग बैठ के गाना बजाना करते थे। और फिर वो जो तबला बजा रहा है वो कुम्हार है मान लो, तो वो तेली जो है वो बंजीरा बजा रहा है, उसको बोलता है तुमने आज ये ठीक ताल नहीं बजाई, वो गड़बड़ थी वो ताल में। माने उनको शास्त्रीय संगीत का ज्ञान था, स्कूल नहीं गए परंतु ज्ञान था, राग का ज्ञान था, शास्त्रीय संगीत का ज्ञान था। ये ऑर्डिनरी इंडियंस, उसमें किस्सा है इसके बारे में कि कैसे वो बारीकी से जानते थे कि भाई यहां पे तुमने ये गड़बड़ किया, वहां पे वो गड़बड़ किया, इस तरह की बात भी होती थी। तो दिस इज आई एम सेइंग ये भारत था, ये राजा महाराजा भी थे और अच्छे लोग भी हुए होंगे उसमें, लेकिन यहाँ का जो ऑर्डिनरी जो साधारण आदमी था वो समृद्ध था, उसमें बहुत सारे गुण थे, उसका मॉरल कैरेक्टर हाई था। ये बात हमारी हिस्ट्री में आनी चाहिए, राजा महाराजा की बात आए आए ठीक है, लेकिन जो व्हाट वाज द ऑर्डिनरी, हाउ डिड दिस सिस्टम वर्क, ये हमारा जो ये अभी बताएंगे आपको कल हर्ष, ये जजमानी सिस्टम की खूबसूरत, ये कौन जजमानी सिस्टम कौन चलाता था, राजा नहीं चला रहा है, ये समाज के लोग चला रहे, ये सामाजिक व्यवस्था थी। तो जब तक हमारी हिस्ट्री में राजा या रूलर पे फोकस हट करके समाज पे फोकस नहीं आएगा तब तक वो बात नहीं बनेगी। जैसे मैंने कहा हम लोगों ने जो कंटेंट एनालिसिस की उसमें ये समझ में आया कि भाई शिशु मंदिर आरएसएस की किताब में भी वही दोष है जो आईसीएसई की किताब में है, इतना ही फर्क है कि यहां अकबर को पढ़ाते हैं वहां शिवाजी को पढ़ाते हैं। ठीक है, अच्छी बात है, दोनों में से अगर मुझे चॉइस करनी पड़ेगी तो मैं शिवाजी को पढ़ाऊंगा, मैं राणा प्रताप को पढ़ाऊंगा, लेकिन फंडामेंटल डिफरेंस नहीं आया ना उसमें, फंडामेंटल, दिस इंडिया इज अ डिफरेंट पैराडाइम, पैराडाइम का हिंदी शब्द मुझे नहीं मालूम है, लेकिन ये भारतवर्ष दूसरे पैराडाइम पे चला है और मॉडर्निटी या वेस्ट दूसरे पैराडाइम पे चला है। और उसको इतना ही मैं बोल सकता हूँ, ये भौतिकवाद की हम बात करते हैं ना, ये भौतिकता मॉडर्न पैराडाइम में उसके अंदर उसकी आत्मा में वही है, अगर उसमें आत्मा है तो, वैसे तो आत्मा ही नहीं है लेकिन यहाँ जो भी कुछ है उसमें वो भौतिकवाद घुस गया है, और यहाँ का जो पैराडाइम है उसमें भौतिकवाद को थोड़ा सा किनारे रखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि हम लोग सब हमने किया है, हमको भी वस्तुओं का उपयोग बहुत अच्छी तरह आया, हम लोग बहुत रसिक रहे हैं, हर चीज का हमने मजा लिया है, खाने से लेके नृत्य संगीत सब कुछ, लेकिन फिर भी भौतिक बात को थोड़ा सा साइड पे किया है, बीच में जो है वो अध्यात्म है। इस बात को और अध्यात्म की जो नींव है वो हमारे समाज में है, तो समाज जब तक सेंटर स्टेज में नहीं आएगा, स्टेट सेंटर स्टेज में रहेगा, अभी के सारे में स्टेट या रूलर इज एट द सेंटर स्टेज, दैट नीड्स टू बी रिप्लेस्ड विथ सोसाइटी समाज। तो वो आपकी बात ठीक हो सकती है लेकिन वो समाज का है। You know, even as soon, as early as Gandhiji's, if you read his biography, he writes there that हम जब तक हम बच्चे थे तो हमारे यहाँ ऐसा होता था कि राजा का कोई निर्णय, राजा ने कोई निर्णय लिया और प्रजा को नहीं अच्छा लगा, नहीं ठीक नहीं है, तो प्रजा राजा के जाकर के बोलती थी भाई आप इसको ठीक करिए, राजा ने नहीं ठीक किया तो प्रजा का लास्ट रिसोर्ट क्या होता था, अच्छा हम आपकी राज्य को छोड़ के जा रहे,
हम आपके राज्य में नहीं रहेंगे। तो राजा फिर दौड़ के उनको बोलता था, नहीं नहीं मेरे राज्य को छोड़ के मत जाओ, मेरे बहुत पाप लगेगा, हम आपकी बात मानते हैं। ये अभी तक होता था, ये मतलब अंग्रेजों के आने के बाद तक। तो ये कैसा कैसा दिमाग था हम लोगों का कि हम ये जो पाप पुण्य को सबको गड़बड़ मानते हैं, ये सब फालतू बात है। अरे असर उसका क्या होता था समाज पे वो देखो, उसका असर समाज पे अच्छा होता था कि बुरा होता था? हम लोग इतने साइंटिफिक बन गए, इतने रैशनल बन गए कि हर चीज को मटेरियलिस्टिक टर्म्स में जो सोचते हैं सही और गलत, कि ये पाप पुण्य कुछ नहीं होता। लेकिन पाप पुण्य की आस्था की वजह से वो राजा गलत काम करने से रुक जाता है। सो देयर आर नीड। आज क्या आप पूरी तरह से रैशनल हैं क्या? आज भी डॉक्टर के पर्चे को मानते हैं ना, कि डॉक्टर का पर्चा लिख दिया तो उसको तो भगवान का लिखा हुआ मानते हैं, जाके दवाई खरीद के ला के खाते हैं कि नहीं खाते, मानकर चल रहे हैं ना। वो भी मान के चलता था, उसको आप मूर्ख बोलते हैं, अपने आप को हम बोलते हैं हम लोग साइंटिफिक हैं। दिस नीड्स टू बी चैलेंज, दिस काइंड ऑफ थिंकिंग। आई एम नॉट सेइंग यू स्टॉप गोइंग टू अ डॉक्टर, जाइए ना, जाना चाहिए, पर जाते हैं तो बोलिए भाई मैं मानता हूं, मैं तो जानता नहीं, वो मान के खा रहा हूं। डोंट प्रिटेंड एज इफ यू नो।